No, I would say that for me, when I somehow I believe that you know things are not going well at my end or something, I open up you know and look into it, and I know what exactly the times are, what exactly till when I have to go through all this. So it has actually helped me a lot. At the end of the course, again, rather than being commercial, I would for me it's more about personal that I can. With astrology, I can add one more feather to my cap, you know, with this particular thing. Sure. So anybody who is occult professional or any kind of doing any kind of profession, yes, they can probably add this skill as a remedy to most of the people. Because it's a sure shot remedy. And when we discuss, I'll probably share my point of view on remedies also, how do they work and how do all of this thing. So yes, Vikshit was an old student who did the astrology, advanced astrology course with me last year during the lockdown. And so he just wanted to do this signature analysis. Although the signature analysis is covered in numerology, but this is a special, I thought it's an introduction to graphology. It's a beautiful world of graphology. So yes. Yes, anyone else who would like to share more? And yeah. My name is Sangeeta. I'm a Reiki healer, numerologist, and tarot card reader. Great. I do moksha reading also. And Okay. since beginning, I always wanted to learn graphology as well as signature analysis. Great. So this is a great Okay. opportunity to learn from you. Yeah, this is a great opportunity. And I hope I would do the justice on the course, but it would require effort from your side. Yes, sir. Because unless you do it, you practice it or you analyze it, because it's a serious course. It is not a fun-filled workshop, or it is not a fun-filled, time pass. You learn. I can like in numerology, we do basic courses, freebies we do. It has nothing to do like nothing like that. It is a serious course and all technical complete course. There is nothing which is left on this course, as far as signature is concerned. So that I can assure you. And yes, so what is your expect? I need to know the expectation. What is it that you want to learn from the one thing which you want to take away from this course? One thing which from the signature analysis. If you learn signature analysis, what is it that will change in you? What is it that you will? How will you use the signature analysis? One thing that I said, yes, as a remedy, you will probably tell. First, we will try to connect our signature. And So it will that's the first be a thing. great help for me because so many people talk to me being a Reiki healer and tarot card, and they ask me for guidance. So it will help me a lot Sure. to recognize the nature. From signature, we can see the can we do brain mapping with the help of graphology? Graphology, yes, 100%. See, I do my field is generally a more of a psychological thing. I'll give you my introduction also in some time. If you want to, I do and stuff. Yes, first, anybody else who would like to share why, what is the takeout, final takeout? So I didn't get any takeout so far. The So objective my is sign is too poor from the starting, and my husband, he scolded me so many times. there is And the nothing one there. more thing, nine, So there no, is sir. nothing called poor or rich in signature, huh? You will learn. One more point of view, sir. As a business point of view, or if you want to grow in your life, or it helps to take you to rise your Yes, sure. business or so many fields. Yes, it will. And how does it help? I will also tell you that. Sir, would you explain the meaning of dots, each and everything, Don't and worry. Nothing. But that's the reason I'm asking you guys ki, what is it that I thought you will tell me. I want to know something which is very weird from a signature. Can we know that? Right? Can we know, because there are a lot of people who generally claim, can we know that diseases or health problems from the signature? People claim that, but that's not 100% accurate, because signature is too lesser information to predict such kind of things. But yes, so I was just anybody else who would like to know. So far, it is dots, underscores, overscores, everything you will learn. So actually, like I sir, I said. have seen the lots of signature of these celebrities. The information is very clear. The first letter I have seen so many times: Sachin Tendulkar, Deepika Padukone, like this. The formation is very in a different way. Like if you see D and S,
Why very is it attractive, different? very Why is attractive it, also. why is it different? And what is it that you should do? Why you should do is something which you'll do. Which you'll learn. Okay. Mind of a person, can we, will be able to read the mind of the person? Dipari ji has asked. Mind of the person, I don't know. How do we read the mind of the person? Not necessarily, because signature is not the mind. It is a conscious mind. Signature is conscious mind. We'll cover it, but you will know the personality. What is it that person is trying to say? That's the reason I have asked you, everyone, to please, there is a background sound. Wherever there is a background sound, please mute. Yeah, so there is what we will learn is, see, I don't want to be a strict teacher. There is a background sound because it disturbs everyone. So whenever you want to speak, just wait for when I complete the thing and then you can speak. Don't interrupt in the middle of the thing. So I'll give you time after everything. So not a problem. This will be an interactive session. All your doubts, all your questions will be clear. So you don't have to worry about that. So anything else, anything, any other expectation from this course, apart from learning this? Hi, sir. My name is Bharti. And I am also a tarot card reader and a healer. Aur zyadatar aisa hota hai ki my psychic powers are really good. So like I just see a person and main bahut jaldi se uski energies ko catch kar leti hu. तो मुझे ना ये मुझे पहले नहीं पता था, तो मुझे लगता था मैं ओवर थिंकिंग करती हूँ. बट जैसे ही मैंने सीखना शुरू किया, इस चीज़ को ट्रेनिंग लिया, देन आई गॉट टू नो एंड देन आई जम्प्ड इनटू द फील्ड ऑफ हीलिंग. तो वो एक सडन चेंज मेरे साथ हुआ. बट उससे पहले मैं जब भी लोगों के सिग्नेचर्स देखती थी ना, मैं बहुत देर तक उनको देखती रहती थी. मुझे लगता था यार इसमें कुछ तो बात है, समथिंग इज देयर ऑफ दिस पर्सन विच आई हैव टू रीड और यू नो आई एम सेंसिंग इट. बट वो मुझे कभी क्लियर नहीं हुआ. एंड लाइक आपका ये कोर्स कल या परसों मैंने देखा, उससे पहले मैं 2-3 दिन पहले एक रैंडम मैंने एक वीडियो देखा जिसमें सिग्नेचर्स के बारे में ही बात हो रही थी. देन मुझे लगा कि आई हैव टू लर्न इट. एंड कल या परसों ही मैंने शायद आपका ये एकदम कोर्स का वो देखा. एंड इमीडिएटली मुझे लगा कि मुझे ये करना है, क्योंकि मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग इंट्यूशन हुआ कि आपसे ही करना है और मुझे ज्वाइन करना चाहिए. तो आई अभी मतलब हम लोग कैमरा ऑफ करें कि आप यू नो यू हैव साइकिक पावर्स एंड यू नीड समथिंग. सो द आई होप कि हम लोग की एनर्जीज एनर्जीज ठीक है और हम लोग चलिए ठीक है. वेरी गुड. सी दिस इज देयर इज नथिंग नो नथिंग ऑफ इंट्यूशन सॉर्ट ऑफ थिंग इन दिस. कोई इंट्यूशन नहीं है सिग्नेचर के अंदर, बिल्कुल जीरो इंट्यूशन है. इसीलिए इसमें सिग्नेचर व्हेन वी डू ग्राफोलॉजी, बिकॉज एस्ट्रोलॉजी में इंट्यूशन काम करती है, टैरो में इंट्यूशन काम करती है, आपके न्यूमरोलॉजी में भी इंट्यूशन काम कर सकती है. सिग्नेचर के अंदर प्योर प्योर एनालिसिस, कितना अच्छा आपका ऑब्जर्विंग पावर है वो डिसाइड करेगा कि आप कितना अच्छा सिग्नेचर को पढ़ पाएंगे. दैट्स इट. बाकी तो खैर इंट्यूशन तो सभी जगह काम करती है. मतलब अगर आप ऐसा बोले कि आपको पहले से पता लग जाता है कि क्या होने वाला है, या किसी को देख के आपको कुछ फीलिंग आती है, एनर्जीज आती है, वाइब्स आती है, वो भी ठीक है, वो दैट विल ओनली हेल्प. बट फ्रॉम सिग्नेचर पॉइंट ऑफ व्यू, फ्रॉम टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू, सिग्नेचर इज प्योरली प्योरली टेक्निकल स्टफ. वो उसको हम पूरे टेक्निकल तरीके से ही पढ़ेंगे, तो हम पूरा एक एक चीज की बारीकी से उस चीज को पढ़ेंगे. सो आई होप एवरीबॉडी इज रेडी विद देयर सैंपल्स. मैंने सभी लोगों को बोला था कि एक ब्लैंक A4 शीट पे लिखना है. तो आई होप सबने ब्लैंक A4 शीट पे लिखा होगा, सिग्नेचर किए होंगे, उसमें 3 बार सिग्नेचर करने हैं आपने. एक बार नहीं, 3 बार करिए सिग्नेचर उसके नीचे, ठीक है. और सिग्नेचर करने के बाद, अभी तो नहीं मैं बोलूंगा आपको, एक आध दिन बाद आपको बोलूंगा कि आप अपने, क्योंकि हम लोग 5 दिन एक साथ रहने वाले, सेम टाइम पे मिलेंगे. आज थोड़ी सी लंबी क्लास होगी, लंबी मतलब क्योंकि ये इंट्रोडक्शन और इन सब चीजों में टाइम जाएगा थोड़ा सा, तो हम विल ट्राई एंड कवर. सो मे बी आफ्टर 9 विल have some more time on that. Tomorrow onwards it will be till 9. I would expect everybody to join dot at 7:30, because we want to start at 7:30. We don't want to delay it for everybody's benefit. Recording hai, recording you will get tomorrow morning. You can download that recording and course material you will get after the course finishes, end of the course. So you will have to make notes. Don't rely on course ki wo milega tab hum karenge, because see this is a serious class. This is not something which you चलते फिरते पढ़ लिया, हमने YouTube वीडियो देख लिया, उसमें तो उतना हम सीख जाते हैं. Purpose is you should learn.
purpose is that you should learn how to analyze a signature. Signature देख के हम बता पाएं जो हम जो objective है उसको उसका हम वो पूरा कर लें. So ये है. So I didn't get any expectation from you guys. So I'm probably continue what मेरा objective ये है कि आप लोग signature पढ़ के किसी भी किसी सामने वाले का जिसका भी signature है उसका personality, nature, behavior, everything you should be able to judge from that signature. किस तरीके का है, ट्रस्टवर्दी है, झूठ बोलता है, सच बोलता है, कैसा है, मतलब व्हाट काइंड ऑफ पर्सन ही इज, यू वुड नो एवरीथिंग. एंड देयर आर वेरी वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स व्हेन वी लर्न डू सिग्नेचर एनालिसिस. एंड यस, पीपल हु आर इनटू ऑकल्ट, सो व्हेन आई टीच न्यूमरोलॉजी, दिस इज सिग्नेचर एनालिसिस इज पार्ट ऑफ दैट न्यूमरोलॉजी कोर्स बिकॉज देयर इज अ डायरेक्ट लिंकेज बिटवीन योर डेट ऑफ बर्थ एंड द वे यू साइन. डायरेक्ट लिंकेज एंड वे यू साइन, द वे यू राइट, एवरीथिंग. Is it very clear? We will also cover very briefly in one of the slides which you do how it is here, because and yes, it is covered in numerology but not here. So we are here only for signature analysis. So let's start. Let's not waste any time now. We are already so I'll use this PPT and so before I start, the expectation तो आप लोगों ने कुछ बताया नहीं. I have left a slide there. So जब भी आप लोगों को लगे कि ये भी मेरे को कुछ और नया आया सोच में, तो आप please do let me know. So I'll put it here, right? So this we part of astrometry. Astrometry was founded by me and my wife. So in occult, except for vastu, we cover almost everything. So I am a Nadi astrologer, numerologist, graphologist, master practitioner in neuro-linguistic programming, and a certified advanced life coach and hypnotist. And a lot of other, nowadays my current flavor in learning is neuroscience and neuroplasticity and neuroanatomy and more on brain and more on the psychological. So yes, I will be coming on more such programs on brain things and related to brain and stuff. My wife is a pranic healer and she's a tarot reader, palmist, and a face reader, crystal healer, and all those such small, all those workshops on switch words, EFT, all those healing techniques, basically healing and intuition. So almost you can say we have divided our areas into intuitive and with logical and with proof things, with data and analysis part of. So it was, and this is not our, this is nothing which we, which our forefathers used to do. No, none of our forefathers, or in fact, I started my career as a sales and marketing professional. I worked for companies like Hindustan Times, Vodafone, and Colgate-Palmolive, Asmi Bazaar. And I was, when I left, I was in a senior leadership role for a business head role for one of such e-commerce company, and then this occult thing stuck me, and it was like then there is no coming back. So last 6-7-8 years we have been doing this, my wife again, she's a chartered accountant, a fashion designer, and then into this occult. So very varied flavors, and we are not from, and so therefore I like to speak logically and common, use a lot of common sense in what we do. Nothing to do with the remedies, like we call remedies. So yes, we will know remedies, and I'll also explain how remedies work, and especially how signature and handwriting work. So this is a very, very brief introduction. You will come to know more about me and what we do in the following days. So day one, what we will do today is what is signature? First of all, we will learn that. Signature and handwriting, how is it different? We'll know that. Then there are two parts of signature. One is essential and one is size of the signature. What does these two aspects of your signature tell you? So we'll do that. Tomorrow we'll do slants in signature, legibility in signature, and pressure in signature. So these are all technical stuff, technical terms which you are seeing here for the first time. Maybe for the first time, or maybe you would know. Day three, we'll learn about the zones, the connections, and the anatomy of a signature. Anatomy means part of the signature. So for example, your name is Neel Nitin Mukesh. So how much, what do you write in Neel Nitin Mukesh? Do you write N Mukesh? Do you write Neel Mukesh? Do you write Neel Nitin Mukesh, complete name? So what does that mean? What does every part mean in that signature?
So we'll learn that. Day four, we'll learn about different things, stem sharing, overlapping, underscore, overscore, encircling, dots, and there are many other things, multiple, multi-layer signatures, and different stuff. We'll do that. Day five is, I will really try and cover maximum portion on till day four in this entire course, so that day five is left for us to analyze each and every signature of yours, and then see where are we and how to correct that signature, how to write it correctly. And you can also, by that time, you can get as many signatures as possible from as many people you want. So that it gives you a good practice. And wherever you are stuck, you can share it with me. I'll put it on the presentation and we all can discuss that. So day five is more of a discussion and question and answer than feedback and way forward for that. So that is what, plus, because that's the most important day, because you will know what needs to be corrected in your signature, how the signature has to be done, what is the right way of doing a signature, and why, and accordingly, if, for example, like most of you are into occult and different professions, what kind of signature should be there to correct your relationships? What kind of signature you should do to get a good job, to succeed in life, to do well in your life? All that we'll discuss in on day four. So, because this is important, every day is important. And so what is signature? We all know, we have all practiced our signature, and signature is different from handwriting. We call it signature is your psychological visiting card. बचपन में हम लोग साइन किया करते थे, अपने प्रैक्टिस करते थे साइन की, अपने लिए हमें अच्छा लगता था अपना नाम देखना, इसलिए हम लोग उसकी प्रैक्टिस करते थे और साइन करते थे. बट आज आप साइन करते हैं तो अपने लिए नहीं करते साइन, यू डू इट फॉर अदर्स. And actually, this is your psychological visiting card, we say, because it is for others. Visiting card, you don't give it to yourself. Aapka visiting card apne aapko nahi dete ho, aap kisi aur ko dete ho. Yes, signature is your psychological visiting card. Signature aaj bhi important hai. In fact, jab bhi hamare documents hum typewritten ya emails aur sab kuch karte hain, but signature is still important for us. We still do signature. अब हैंडराइटिंग और सिग्नेचर में क्या फर्क, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हैंडराइटिंग एंड सिग्नेचर? हैंडराइटिंग, सी हैंडराइटिंग इज योर सबकॉन्शियस थिंग. यू डोंट, व्हेन यू राइट, जो भी आपने आज कंटेंट लिखा, जब आप लिख रहे थे तब आपने ये नहीं सोचा कि मुझे हैंडराइटिंग कैसी करनी, आपने ये सोचा कि मैं क्या लिखूं, कॉन्टेंट के बारे में सोचा. और कॉन्टेंट वॉज इम्पॉर्टेंट फॉर यू व्हेन यू वर राइटिंग दैट. It was not, मतलब आपकी राइटिंग सुंदर दिख रही है कि खराब दिख रही है, उस पर ज्यादा ध्यान नहीं था. एंड सिग्नेचर लेकिन जब आपने किया तो दैट वॉज एन कॉन्शियस एफर्ट, आपने कॉन्शियसली साइन किया और कॉन्शियसली साइन करके आपने देखा कि हाँ सिग्नेचर ठीक आना चाहिए. तो सिग्नेचर इज ऑलवेज कॉन्शियस. आप कभी भी साइन कर रहे हैं, मान लीजिए आपने कुरियर से, अमेजोन से कुछ मंगाया, या किसी से भी कुरियर आपके घर आता है, वो आपसे एक रिसीट लेता है, उस पर आपको साइन करना है. फॉर अ मोमेंट, even for a moment, even for a fraction of second when it is there, you are conscious about writing that signature. Why? Because you are writing your name. You are writing your name. When you write your name, it is associated with your own self. The signature is your conscious thing. Handwriting is subconscious, completely subconscious. Aapne bachpan mein seekha handwriting. Hum sabne seekhi handwriting. Sabko ek tarike se sikhai gayi. English cursive handwriting, we all have learned. But is, can you say ki there are two people have a same handwriting? Like fingerprints, no, matlab handwriting is 100% different for everyone. No matter how much you copy from it, matlab jitna marzi aap copy karne ki koshish kar le, but you will find that handwriting is different for everyone. Why? Because subconscious mind, even for twins, even there are identical twins, they will have a different handwriting. Why? Because the way they think, the subconscious thinking pattern for both of them is completely different. And handwriting is a subconscious activity. Signature is a conscious activity. Signature is expression of your official side, of your personality. It is your face which you want to show to the world. So, aap ghar mein kaise bhi rehte ho, घर में आप मेकअप करके नहीं रहेंगे, आप घर पे आप जैसे भी रह रहे हैं, आप घर पे इट डजंट बॉदर टू यू आप कैसा रह रहे हैं, क्या कपड़े पहने हैं आपने, क्या करें. लेकिन आप जब बाहर जाते हैं, घर से बाहर जाते हैं,
तो यू वॉन्ट टू शो अ प्रॉपर फेस, यू वॉन्ट टू प्रेजेंट योर सेल्फ इन द बेस्ट पॉसिबल वे, एंड दैट इज वॉट सिग्नेचर इज. सो यू कैन इन अ लेमैन्स लैंग्वेज यू कैन से सिग्नेचर, घर से बाहर निकलते शादी में जा रहे तो वो सिग्नेचर है कि लोग क्या कहेंगे मेरे बारे में, लोग कैसा सोचेंगे, क्या लोगों के लिए है तैयार हो रहे. अपने लिए घर पे रहते हैं तो हम लॉकडाउन में सब लोग रहे घर पे पूरा काफी टाइम रहे, वी ऑल नो कि हम देन वी रियलाइज्ड कि हाँ ये सब जो बाहर जो हम करते हैं मेकअप हो गया कपड़े हो गए ये सब दे आर ऑफ नो यूज है, एक टाइम ये भी आया था. सो दैट इज योर ओरिजिनल सेल्फ, दैट इज योर हैंड राइटिंग व्हिच यू कैन से इट इज योर ओन इवैल्यूएशन. सिग्नेचर आपको अपनी खुद की इवैल्यूएशन के बारे में बताता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है. आप अपने बारे में क्या सोचते हैं या आप क्या दिखाना चाहते हैं दुनिया को, दुनिया आपके बारे में क्या सोचे. सो इट इज योर सेल्फ इवैल्यूएशन ऑफ योर सेल्फ. And this is a very very important thing. Signature. आपके सारे legal documents में signature use होता है. It is your identity. Very very important. And it is for public to see. The public देखे कि आप कौन हैं, क्या हैं. उन सब चीजों के लिए signature इसमें use होगा. तो जाहिर सी बात है किसी और के लिए हमने signature किया. We have done signature for somebody else, not for our own self. So this is a representation of you, who you really are. How who you really are internally is something which is handwriting. But what is it that you want to show to the public? What is it that you want to tell the world that this is this I am? So वो signature है. इसीलिए celebrities की जितने भी आप signature देखेंगे थोड़े unique देखेंगे. Especially जो show business में, जो businessman है उनके signature, जो उनका आप signature देखेंगे वो signature में उतना ज़्यादा वो charisma नहीं दिखेगा आपको. बट सेलिब्रिटीज जितने भी हैं उनके सिग्नेचर्स आपको थोड़े अलग साइज के दिखेंगे, थोड़ा कुछ ना कुछ उसके अंदर अट्रैक्शन दिखेगा. एंड दैट इज अ सिंपल रीजन बिकॉज दे वॉन्ट टू टेल द वर्ल्ड दैट यस आई एम अट्रैक्टिव, लुक एट मी देखो मेरा क्या वो. बिकॉज मैं कैसी पिक्चर दिखाऊंगा लोगों को, लोग वही देखेंगे. आपके अंदर क्या चल रहा है वो नहीं देखेंगे. सो आप अंदर क्या चल रहा है वो आपकी हैंड राइटिंग बताएंगे. जब हम ग्राफोलॉजी करते हैं आपके वो हम पूरा पढ़ सकते हैं कि आपके मन में क्या चीज चल रही है. लेकिन जब सिग्नेचर पढ़ेंगे तो हम ये बोलेंगे कि आप अपने आप को कैसा दिखाना चाहते हो दुनिया को. दैट इज व्हाट सिग्नेचर इज. सिग्नेचर इन दैट सेंस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि ये आपकी सेल्फ इमेज. सबसे बड़ी चीज ये है कि हम अपने बारे में क्या सोच रहे हैं. व्हाट इज इट दैट वी थिंक अबाउट आवर सेल्फ. इट टेल्स यू अबाउट सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ एस्टीम, हर एक चीज. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. अनलेस यू थिंक योर सेल्फ कि मैं बहुत अच्छा हूँ या मैं कुछ कर सकता हूँ, कोई सामने वाला नहीं समझेगा. आपको कोई ये अगर किसी को बताना है कि आप कितने आप क्या कर सकते हैं, उसके लिए पहले अपने आप को तो बताना पड़ेगा कि हाँ मैं कुछ कर सकता हूँ, तभी आप सामने वाले को हम बता सकते हैं. एंड दैट इज द एंटायर. इसीलिए सिग्नेचर सबसे इम्पोर्टेंट चीज बन जाती है हैंड राइटिंग के अंदर. सो हम घर में अलग है, पब्लिक में अलग है, तो सिग्नेचर और हैंड राइटिंग का डिफरेंस हम पता लगेगा तो आपको अपने आप ही पता लगेगा आप घर में क्या है और बाहर क्या दिखाना चाहते हैं. आप अंदर घर अंदर से क्या सोचते हैं और दुनिया को आप क्या दिखाना चाहते हैं. दैट इज व्हाट ये सिग्नेचर रिलेटेड. सो दिस इज द डिफरेंस, बेसिक डिफरेंस बिटवीन सिग्नेचर एंड हैंड राइटिंग. सबकॉन्शियस एक्टिविटी एंड कॉन्शियस एक्टिविटी. आप जब भी कॉन्शियस एक्टिविटी में है, ग्राफोलॉजी के अंदर दो चीजें आती हैं. आप कैसे आई लेटर लिखते हैं, आई जब लिखते हैं जब भी आप आई लिखेंगे, आई एम सो एंड सो, जो भी आपने नाम लिखा, तो आई जब आपने लिखा तो फॉर नैनो सेकेंड, फॉर फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड आपका ध्यान अपने ऊपर जाएगा, सेल्फ के ऊपर जाएगा. और जब आप सिग्नेचर करेंगे तो भी आपका ध्यान अपने ऊपर जाएगा ही जाएगा कि आप, क्योंकि आप अपना नाम लिख रहे हैं. एंड देयरफॉर दीज टू थिंग्स आर विच टेल्स यू अबाउट. ये दोनों चीजें जब हम लिखते हैं हम थोड़े से कॉन्शियस हुआ. और अभी आपको लगा होगा कि आपने लिखा होगा, इंट्रोडक्शन भी दिया है मैंने, हालांकि बोला नहीं था उस पर कि आपको सैंपल में कैसा लिखना है कि आई एम सो एंड सो. ऐसा शुरू उससे करना चाहिए था तो उससे आई का भी आपको पता लगता. एंड देन जो मैं बोल रहा हूँ अभी आप लिख के देखिएगा कि किस तरीके का आई आप लिख रहे हैं. तो जब आप आई लिखेंगे तो भी आप एहसास होगा कि यस इट इज समथिंग विच आई एम थिंकिंग अबाउट माई सेल्फ. एंड सेम इज विद द सिग्नेचर. अपने बारे में आप सोचेंगे चाहे वो फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए, वो उतना ही काफ़ी है. हमारे सबकॉन्शियस हमारे माइंड को जब पढ़ने के लिए उतना ही काफ़ी है, उससे ज़्यादा की जरूरत भी नहीं. तो दैट इज इनफ for us.
चलिए अब हम आते हैं पार्ट्स ऑफ सिग्नेचर पढ़ने में. एनी क्वेश्चंस ऑन व्हाट सिग्नेचर हैंडराइटिंग के ऊपर? किसी का कोई क्वेश्चन है? इज देयर अ डिफरेंस और एनीथिंग, एनी डाउट ऑन दिस? यू कैन आस्क. इट इज क्लियर. नाउ वी लेट्स मूव टू द फर्स्ट स्टेप. फर्स्ट थिंग इज असेंशन. असेंशन का मतलब होता है कि सिग्नेचर हमने कैसे लिखा, मतलब कहाँ पे असेंड कर रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है या स्ट्रेट लाइन. ये असेंशन के पार्ट्स आएंगे. सबसे पहले हो गया असेंडिंग सिग्नेचर. दिस इज बेसिकली द टिल्ट. जो हम टिल्ट देते हैं सिग्नेचर को, वो टिल्ट है असेंशन. एंड दिस इज बेसिकली, दिस विल टेल यू कि आप अपनी पब्लिक इमेज के लिए कितना काम करना चाहते हैं, आप क्या कर सकते हैं अपनी पब्लिक इमेज के लिए, आपके लिए पब्लिक इमेज कितनी इंपॉर्टेंट है आपकी. ये असेंशन बताएगा how much you are ready to give for your public image. That is what tilt will tell. So इसमें थोड़ा सा मैथ्स मैंने डाल दिया, 10 degrees to 30 degrees या 0 degrees to 30 degrees. Basically ये हम कैसे करेंगे 0 degrees to 30 degrees, ये हम अभी इसमें देखेंगे. लेकिन आप लोग अपने अपने सिग्नेचर्स को देखिए, वो सिग्नेचर्स स्ट्रेट लाइन में लिखा आपने कि थोड़ा सा ऊपर इसकी तरफ जा रहा है. जैसे कि ये वाला सिग्नेचर हम जैसे देख रहे हैं, तो इस सिग्नेचर में जो सिग्नेचर है ये वाला, अब ये कैसे चेक करना 30 degrees. एक्चुअली ग्राफोलॉजी के अंदर हम प्रोटेक्टर रख के काम करते हैं जब हम ये भी बातें करते हैं, क्योंकि उसमें बड़ा ही बारीकी से हमें देखना पड़ता है. आई जस्ट टेल यू हाउ टू मेजर इट. इफ यू लुक एट दिस, इफ आई ड्रॉ अ स्ट्रेट लाइन हियर एंड इफ आई ड्रॉ दिस स्ट्रेट लाइन अंडर द सिग्नेचर, सो दिस देयर इज एन एंगल टू इट. थोड़ा सा एंगल है उसमें, ये जो एंगल है ठीक है 10-15 डिग्री के आसपास होगा. यही डिग्री 0 टू 30 डिग्रीज के बीच में अगर आपका सिग्नेचर जा रहा है ऐसे ऊपर, फ्लाइट ले रहा है ऊपर की तरफ, तो वो आप चेक करिए. अगर ये कर रहा है बहुत अच्छा है. अच्छा बुरा भी हम बात करेंगे. क्यों अच्छा है? क्योंकि ये आपको बताता है कि आप कुछ लाइफ में अचीव करना चाहते हैं, जो आप एक्चुअली कुछ लाइफ के अंदर आपके अंदर एम्बिशन है कुछ और आपके अंदर अभी पब्लिक इमेज को इम्प्रूव करना चाहते हैं. और जो अभी आप बेसिकली ये भी बताएगा ये कि आपकी जो अभी इमेज है या जो आप अभी है करेंट स्टेटस में, वो आपको मंजूर नहीं है. यू आर नॉट सेटिस्फाइड विद व्हाट यू आर करेंटली एंड यू वांट टू इम्प्रूव योर सेल्फ. सो इफ यू वांट टू इम्प्रूव योर सेल्फ, योर सिग्नेचर विल ऑटोमेटिकली गो अप. ऑटोमेटिकली यू विल ऑलवेज राइट इन दिस, always write like this. It will not be like this. Straight नहीं होगा. ये आपका signature जो जाएगा ऊपर की तरफ जाएगा अगर आप satisfied नहीं है और improve करना चाहते हैं, genuinely improve करना चाहते हैं अपने आप को. And public image could be for because of anything. So for your profession, for your ambition, for anything, जो भी आपको professionally achieve करना है, life में कुछ चीजें achieve करनी है, कुछ goals हैं आपके, कुछ आपको एक्स्ट्रा करना है. करंट सिचुएशन स्टेटस को बर्दाश्त नहीं है, यू डोंट लाइक द स्टेटस को. सो यस, यू हैव टू डू अ सिग्नेचर विद गोज अप. 0 to 30 degrees के बीच में करिए और आप लोग खुद ही देखेंगे कि कहाँ जा रहा है आपका सिग्नेचर. तो आप सबके सिग्नेचर ऊपर जा रहे हैं कि कोई ऐसा है कि जिसका सिग्नेचर स्ट्रेट है? कितने लोगों के सिग्नेचर स्ट्रेट है? टॉली जी आपका स्ट्रेट है सिग्नेचर, ऊपर जा रहा है? नहीं, मेरा ऊपर जा रहा है. तो ऊपर जाते हुए सिग्नेचर जिस जिसके हैं बहुत अच्छा है. इट इज गुड बिकॉज यू वॉन्ट टू इम्प्रूव इन योर लाइफ. सो दिस इज द फर्स्ट स्टेप. पहली चीज जो सिग्नेचर आप देखेंगे, किसी का भी सिग्नेचर देखेंगे, वो सिग्नेचर देख के आपको पता लग जाएगा ये लाइफ में कुछ अचीव करना चाहता है लाइफ में ऊपर कि नहीं करना चाहता, या इज ही हैप्पी विद द स्टेटस को और ही इज नॉट हैप्पी विद द स्टेटस को. देन यू विल हैव सिग्नेचर्स विच आर मच इंक्लाइन, मतलब ये ऐसे हैं जो कि 30 to 60 degrees पे जा रहे हैं. अब ये 30 to 60 degrees पे अगर हम इसमें जैसे ये वाला सिग्नेचर हमने बनाया, इसको इफ यू पुट द स्ट्रेट लाइन एंड लुक एट द असेंशन, ये जो असेंशन है ये बहुत बड़ा असेंशन है. लुक एट दिस, ये मेजर करने का. This is the way to measure the ascension in the signature. Now look at this. ये तो बहुत ही ऊपर है. This is like a 60 degree signature.
तो ऐसे आपको बहुत सारे सिग्नेचर्स मिलेंगे जो लोगों का विच इज गोइंग टू अ 60 डिग्री सिग्नेचर. नाउ दीज पीपल आर वेरी वेरी यू कैन से वन दे आर वेरी एम्बिशियस, सेकेंड दे वॉन्ट टू अचीव अ लॉट इन अ स्मॉल टाइम. एक दिन में बहुत कुछ करना है, बहुत सारा काम करना मुझे आज ही करना है सबका. एंड दे वॉन्ट टू अचीव, दे वॉन्ट टू अचीव जो 50 साल में अचीव करना मुझे 30 ईयर्स में अचीव करना. That is what the signature shows. High ambition, very very high ambition, and they want to do more. अब इनके साथ एक problem ये हो जाती है, ये इतना high signature है कि इनकी अपने आप से expectation बहुत हो गई. They start expecting, so they will have a very big to do list. I have to do this, do this, do this, 10 different things in a day. And more you ascend, जब आप ascend करते हैं, जब when you climb a mountain. तो वो आप असेंड कर रहे हैं, आप चढ़ रहे हैं ऊपर, फ्लाईओवर पे चढ़ रहे हैं. अगर आप पैदल चलने की सोचे कभी फ्लाईओवर के ऊपर किसी भी, सो यू विल सी हाउ मच एनर्जी टेक्स, हाउ मच योर एनर्जी, योर यू नो कितनी मेहनत लगती है उसमें. और जब आप ऐसा करते हैं तो क्या होता है, आप बहुत जल्दी थक जाते हो. आप का जनरली ऐसा भी देखा गया है जो जिनका असेंशन ज्यादा होता है दे जनरली डेवलप अ बैक प्रॉब्लम, बैक में पेन होना शुरू हो जाता क्योंकि दे आर ओवरवर्क्ड, दे आर कैरिंग समथिंग एंड दे आर कैरिंग अ लॉट ऑफ लगेज विद देमसेल्व्स एंड दे आर क्लाइंबिंग. ये ऊपर जाके चढ़ने वाला काम हो गया. सो दिस इज अगेन 30 to 60 डिग्री इज वेरी गुड इन वन सेंस बिकॉज दे विल अचीव मोर देन अदर पीपल, दैट इज फॉर श्योर. ये नॉर्मल लोगों से ज्यादा ही अचीव करेंगे अपनी लाइफ. जिसका सिग्नेचर का असेंशन थोड़ा कम है या स्ट्रेट है उससे तो बहुत ज्यादा अचीव करेंगे, पर ये खुश होंगे कि उस अचीवमेंट से, ये डाउटफुल है क्योंकि दे विल नॉट बी सेटिस्फाइड वॉट एवर दे डू, वॉट एवर दे अचीव. बिकॉज टू डू लिस्ट में डेली नया कुछ आएगा, आज मुझे ये भी करना है, ये भी करना है. दे विल हैव लॉट ऑफ थिंग्स विच विल बी एडेड टू देयर टू डू लिस्ट, बट वो टू डू लिस्ट में ऐड होता रहेगा एंड पूरा कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे समथिंग विच कैन से कि दिस इज, छूट भी जाएंगी कुछ चीजें और जब छूट जाएंगी तो उनको अच्छा नहीं लगेगा, दे विल फील बैड अबाउट इट एंड दैट इज व्हाट दे विल बी नॉट सेटिस्फाइड, बट इट इज गुड, आई वुड स्टिल से इट इज गुड. सो नाउ यू टेल मी, एंड इट इज ऑल्सो अबाउट एज, इट इज ऑल्सो एट व्हाट एज यू आर. नाउ इफ यू लुक एट अमिताभ बच्चन सिग्नेचर, एंड आई थिंक द रीजन आई एम सेइंग अमिताभ बच्चन सिग्नेचर, ऑल्दो आई नेवर यूज एनी सेलिब्रिटी सिग्नेचर टू टेल यू because there is no point, we don't know about the celebrities. It is better you look at your own, because you are the celebrity, you look at your own signature and look at the people who are around you, unke signatures aap log dekho jo aapke aas paas hai, taki aapko unke bare mein jo samjho hum baat kar rahe ho hum sahi se samajh paye. So it will also depend on lot of time, it will depend on age bole to agar maan lijiye koi 20 se 30 saal ka 20 to 30 years, what do you think his signature should be? How should be the signature? Kaisa hona chahiye uska signature? It should be ascending, upar jana chahiye ki nahi jana chahiye? Upar jana chahiye. Now if you find anyone, you would have your kids or people around you who are young kids, jinka ki signature upar nahi ja raha and they are in that age group. First thing you have to do, correct that. That means he is satisfied in what he is doing. Usko achieve nahi karna life mein. So very important. And a lot of people come to me ki mere ko professionally problem ho rahi hai. And you look at the signature. Are professional problem ho rahi hai, tum kuch karna hi nahi chahte, to kaise hoga? Unless you do something to achieve, how would things will improve. So you'll have to put in effort. एफर्ट डालने के लिए आपको अपने सिग्नेचर को थोड़ा सा ऊपर उठाना पड़ेगा, अपने आप को ऊपर लिफ्ट करा दे वाला गाना हमने सुना ना, वदनाम स्वामी वाला, ये भी लिफ्ट करा दे, थोड़ा सा सिग्नेचर को भी लिफ्ट होगा तो आप भी लिफ्ट होंगे. पहला स्टेप इन अचीविंग समथिंग मोर. सो ये सक्सेस चाहिए, बिल्कुल मिलेगा, सिग्नेचर को भी थोड़ा सा ऊपर उठा. स्ट्रेट लाइन सिग्नेचर, अगर स्ट्रेट लाइन सिग्नेचर है बिल्कुल नहीं, नॉट एक्सेप्टेबल एट ऑल. हाँ, and the reason I said example I gave was Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan signature, if you Google it, you will find there are 3-4 different kinds of signature. Initial years,
in the 60s, 70s, 80s, there was a high, it was in two layers and rising up. Then came a time when it was straight, but in, still in two layers, Amitabh and Bachchan. Now he writes single straight line. That you would have seen in KBC, whenever he signed, he used to write a single straight line. So that is how the signature changes. Of single or multi-level ki hum baat ne karenge. Abhi ascension ki bata raha tha na, ascension upar hai, so signature should go. Those who don't have a signature which is going up, please start having a, if you want to achieve something more and you're not happy with your status quo, you want to change the situation you are in, professionally, personally, anything. So usko aapko thoda ascension aapko dena padega. Haan ji, Dolly ji. So I have a question. Is this comes to a subconscious mind ki we have to change our signature after some time? Ye aapke life ki situation after a period of time. After a period of time, your life situation will tell you. And you will see and you will observe. And I've seen so many times that underscore apne aap aa jayega aapki signature ke niche. Underscore matlab there is a line which you come there. Dots will come in. In your signature after some time, or maybe they will disappear if you had them originally, they will disappear after some time. Things keep changing because signature may be thoda bahut variation aata hai humare, but again depends on the situation you are in. Obviously, it will change. Yes. जैसे आपने अभी कहा straight, अगर बच्चे लोग at the age of 20 and 19 if they are writing the signature in the straight line, so after some time will it change itself, or we should change it. See, we don't want our kids to, you know, not achieve something more. That's the age where they should work very hard. That's the age where they should go for it, and for them to, you know, to work for that, it should. It's nice that they have a slanting signature. Most of them, they will have. If you look at 100 signatures of that age group, you'll find that 80 to 90 people have the signature which is going up. वो automatic है. आपको करने की जरूरत है. उस age का ही वो है. हाँ, कुछ लोगों का नहीं होगा. जिसका नहीं है, उसको आपको करवाना चाहिए. At least अपने घर में तो हम करा ही सकते हैं लोगों को, जो लोग हैं जिनका signature straight जाओ. दे देना. Stand. Thank you. Maybe this is also a signature which is going up 60 degrees. Achha, do not get confused by something which is, there's an underscore, there's a line under it. Don't go by this. Always take this. Or you have to draw a line. Sometimes what happens is signature is straight and there is a line which is with signature. Somebody is signing like this and they will put a line like this. स्ट्रेट सिग्नेचर है, ये इंक्लाइन नहीं हुआ. स्ट्रेट सिग्नेचर मतलब स्ट्रेट लाइन का सिग्नेचर ही है. दिस इज स्ट्रेट. यू हैव टू ड्रॉ अ लाइन एंड चेक. डोंट गेट कंफ्यूज विद सच थिंग. स्ट्रेट लाइन सिग्नेचर. दिस पर्सन इज नॉट विलिंग टू इम्प्रूव. दिस पर्सन इज हैप्पी एंड सेटिस्फाइड बाय द इमेज विच ही हैज. इज नॉट विलिंग टू स्ट्रगल, नॉट इन विलिंग टू गिव मोर इन करेंट सिचुएशन. एंड ये अपनी पब्लिक इमेज के लिए, इसको फर्क नहीं पड़ता, इस इंसान को फर्क नहीं पड़ेगा कि पब्लिक मेरे बारे में क्या कह रही है. सो दे वो कहेंगे ठीक है, जैसा है वैसा चल रहा है, स्टेटस को चल जाएगा. दिस पीपल आर लेड बैक, दे एक्सेप्ट व्हाट दे आर करेंट करेंट सिचुएशन, दे विल एक्सेप्ट दैट एंड दे आर लिटिल लेड बैक इन दैट सेंस. सो यस, दे डोंट वॉन्ट टू चेंज देयर पब्लिक इमेज, दे डोंट वॉन्ट टू अचीव मोर, दे डोंट वॉन्ट टू यू नो work hard for it. You don't want to go for it. So signature will be straight line. This is a straight line. This is a straight line. This is also a straight line. Even this signature, you can't make anything about the signature. क्या है, किसका signature है, ये हम पढ़ेंगे सारी चीजें, इसका क्या मतलब है. तो ये, this is also a straight line. Complete straight line. It is not going up, straight. तो 0 to 10 degrees के बीच में भी हम उसको straight ही पकड़ेंगे, straight ही. ठीक है, तो 0 to 10 डिग्रीज के बीच में आएगा तो वी कॉल इट स्ट्रेट, बिकॉज इट विल, इट इज टेंडिंग टुवर्ड्स स्ट्रेट. वो धीरे धीरे स्ट्रेट ही हो रहा है. और अगर किसी का आपने चेक करना है, अपने टाइम पे भी चेक करना है, तो आप चेक करिए आपके बचपन में आपने जब सिग्नेचर करना शुरू किया था,
तब कैसा सिग्नेचर था और आज कैसा, इफ यू रिमेम्बर इन योर अर्लियर डेज, और इफ यू फाइंड समथिंग यू नो सम कॉपी और सम ओल्ड हैंड रिटन थिंग, ऑलवेज चेक कि पहले सिग्नेचर क्या था, या अपने बच्चों के रिपोर्ट कार्ड अगर आपने रखे हो तो वहां पे हम लोग साइन करते हैं। बच्चे छोटे थे तो उनका रिपोर्ट कार्ड में अगर आपने साइन किया, उनकी रिपोर्ट कार्ड हम संभाल के रखते थे बताने के लिए कि आपने कहा किसके मार्क्स आए, कब आए, कितने आए, ठीक है। तो ऐसा कुछ अगर रहे तो वहां पे आप अपना साइन चेक कर सकते हैं कैसा साइन किया, या इन योर बैंक अकाउंट्स और समवेयर वेयर द सिग्नेचर इज स्टिल, यू कैन स्टिल चेक। एंड नाउ इफ यू आर साइनिंग, हाउ इज इट, इज देयर अ चेंज और इज इट सेम, इफ देयर इज अ चेंज, इज देयर इज अ असेंशन में चेंज आया है, देन यस यू विल, देयर इज अ चेंज इन योर साइकी। डिसेंडिंग सिग्नेचर, अब ये थोड़ा सा मुश्किल, डिफिकल्ट टू फाइंड है, मिलता नहीं है आसानी से, होता नहीं है जनरली ज्यादा लोगों का, बहुत मुश्किल है। यहाँ पर भी जैसे किसी ने साइन किया इंग्लिश हिंदी में, तो हिंदी वाला जो है ये डिसेंड कर रहा नीचे का। सो दिस इज आवर डिसेंडिंग वेयर द सिग्नेचर गोज डाउन टूवर्ड्स द, ये फ्लाईओवर से नीचे उतरने वाला सिग्नेचर है, नीचे की तरफ हम लोग जा रहे हैं। सो वेन एवर इट डिसेंड, इट मीन्स डिप्रेशन, इट मीन्स डिसअपॉइंटमेंट, डिसिल्यूजनमेंट, नेगेटिव है, दिस इज वेरी वेरी नेगेटिव, दिस एट टाइम्स ऑल्सो शो सुसाइडल टेंडेंसीज, दिस इज, एंड जनरली इफ दे, इफ इट इज गोइंग डाउन, यू कैन से दिस पर्सन विल नॉट अचीव एनीथिंग, ही इज नॉट इन द राइट फ्रेम ऑफ माइंड, दिस पर्सन माइट ऑल्सो यू नो गिव इट, गिव अप कर देगा बहुत जल्दी, कुछ भी कर रहा होगा एंड बहुत जल्दी गिव अप कर देगा। सो यू डोंट गेट मेनी सैंपल्स विच आर गोइंग डाउन, क्योंकि ऐसे लोग अपने सैंपल्स भी नहीं देते, लिखते भी नहीं। अगर आप लोगों को किसी को भी मिले ऐसा सिग्नेचर विच इज गोइंग डाउन, प्लीज डू लेट मी, प्लीज उसको मेरे को साथ शेयर कर लीजिएगा, बिकॉज वेरी रेयर, दिखता नहीं, मतलब आई डोंट, बिकॉज हमारे स्टूडेंट सारे अच्छे हैं, उनके आसपास भी लोग सारे पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में है, तो वो कभी भी सिग्नेचर डाउनवर्ड जाएगा, सिग्नेचर डाउन जा रहा है, विच इज अगेन डाउन। और मान लीजिए ऐसा होगा कि दो जगह जा रहा है सिग्नेचर, दो लेटर में किया, जैसे मैंने किया ये नील और ये नितिन जो है नीचे चला गया, इस टाइप से आ गया। सो ये दो पार्ट्स का सिग्नेचर है और ये नीचे चला गया, एक पार्ट नीचे चला गया। तो जो भी पार्ट नीचे चला गया, इसका मतलब ये है कि ये तो स्ट्रेट है, तो ये ऊपर जा रहा था, ये नीचे चला गया, ऐसा है, इस टाइप में सिग्नेचर आएगा, विच वुड मीन दैट आई एम तो फाइन, बट आई डोंट, ये जो पार्ट है इस पार्ट को से मेरा, मैं नेगेटिव सोच रहा हूँ इसके बारे में, मैं इससे आई डोंट गो वेल विद दिस पर्सन, देयर इज अ नेगेटिव फीलिंग फॉर दिस पर्सन, नेगेटिव फीलिंग कुड बी फॉर एनीथिंग, रिवेंज हो सकता है, जेलेसी हो सकता है, आपका गिल्ट वाला फीलिंग भी आ सकता है, कोई भी एक्सप्रेशन हो सकता है नेगेटिव फीलिंग का, बट देर इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग नेगेटिव इमोशन फॉर दिस पर्सन। आप ऐसा बोल सकते हैं, अभी अब जब हम पार्ट पढ़ लेंगे किस पार्ट का मतलब क्या है, और वो आप समझेंगे किस किस जने के लिए ये नेगेटिव फीलिंग इसके अंदर आ रही, कुड बी फॉर योर फादर, कुड बी फॉर योर मदर, ये सब आप इसमें बता पाएंगे, एंड देन यू कैन लुक एट द सिग्नेचर एंड टेल किस क्या प्रॉब्लम है। हाँ जी कंटिन्यू बताइए। अलग चीज है, वो अलग चीज है। अगर आप ऐसे कर रहे हैं जैसे यहाँ पे मैंने लिखा ये नील लिखा, इधर मैंने नितिन लिख दिया, जैसे आपके ऊपर ये पेंट हो रहा है, नीचे जा रहा है ना, स्लांट हो रहा है, वो नहीं होना चाहिए। दो लेयर में लिखा हुआ है, चाहे वो स्ट्रेट लिखा हो चाहे वो असेंडिंग लिखा हो, इट्स ओके। वो दो लेयर का क्या मतलब है वो हम उसके बारे में भी बात करेंगे, दो लेयर का क्या मतलब होता है, तो वो विच वी विल टॉक अबाउट इट। बट अभी हम जो बात कर रहे हैं, अभी हम ये कह रहे हैं असेंशन बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ में, इट शुड नॉट गो डॉट गो डाउन, किसी भी हालत में नीचे नहीं आना चाहिए, किसी का भी नीचे जा रहा है
प्लीज उसको इमीडिएटली ठीक करिए, एड्रेस दैट। ये भी है, नीचे जाने का मतलब ये भी हो सकता है कि वो आदमी अपने बारे में, जैसे होता है ना इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स होना, किसी को इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है तो उस आदमी को जिसका भी सिग्नेचर नीचे जा रहा है उसको मेजर इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है। क्यों मेजर इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है? क्योंकि उसकी सिग्नेचर इज ए पब्लिक इमेज, जो भी वो रिप्रेजेंट कर रहा है पब्लिक इमेज में वो उससे खुश नहीं है, वो बहुत दुखी है और बहुत ही अपने आप को कमजोर समझता है या अपने आप को लोगों से कम समझता है कि मैं लोगों को नहीं दिखा सकता। ऐसे बहुत सारे लोगों को मिलेगा आपका कई जगह, जहां पर लोगों के अंदर, किसी के अंदर फिजिकल डिफॉर्मिटी है, मेंटल इलनेस है या कुछ भी ऐसी कोई चीज होगी जिसमें कि आपको ये सिग्नेचर कभी कभी नीचे जाता हुआ दिखेगा, जिसको लोग बिकॉज क्या होता है, जब आसपास के लोग आपको बुली कर रहे हैं, आसपास के लोग आपको टॉन्ट कर रहे हैं, पीपल आर यू नो ट्राइंग टू पुल यू डाउन ऑल अराउंड यू, देन यस यू विल प्रॉब्ली स्टार्ट फीलिंग दैट यस देयर इज अ प्रॉब्लम, there is a problem and there is something wrong with me only, and therefore the signature also starts with it. Now do you think if you change the signature things around you will change? Do you believe in this theory that if you change the signature things around you will change? Aisa ho sakta hai, चीजें बदलेंगी? I believe, sir, that over a period of time, it changes because it all depends on our psychology and how we think. Okay, great. So let me tell you one thing. If you change your signature and you need to practice it for some time, things around you will 100% change. Okay, 100%, not even an iota of a doubt, it will change 100%. Why I am saying this is because when you write, you have to understand handwriting, when you write, is not just a normal function, it is probably the one of the biggest invention of human mind to write. Aur hum log to aise likh dete hain, we are from ages we have been writing, so but it's the biggest invention, handwriting. Or graphology, why is it called graphology? Because any graph, anything, any dot, even in a single dot which you put on a paper, is not just a simple thing. It's a very, very complex task. If you look at the neuro and the muscular, there's not just the neuro part to it. It's not just the brain part to it. There is a muscular part also. So while putting a part, putting a dot on a piece of paper, there are some 60 tendons in your arm, some 60 odd bones, some 100, 200 tendons in your hand, in your muscles, nerves. Everything is, there is a thought which comes in and then you start, then you pick up a pen, you put a dot on the piece of paper. That's not just an easy thing. Where do you put the dot? How do you hold the pen? Which color do you use? And where on the paper? Which side of the paper you put that dot? Everything has been decided in fractions of second by your mind. So it's a handwriting or signature or anything which you write with your hand is a neuromuscular task. It is not, humne to kabhi sota hi nahi. This is given by us. Ye to normal hai. This is normal to everyone. See, everybody can write. Yes, everybody can write, but it's a difficult thing. Now, if you have seen somebody who आजकल तो गांव वगैरह सब जगह अनपढ़ तो लोग नहीं रह गए, literacy has gone up, but if you tell somebody who doesn't know how to write, any laborer or any remote village, anybody who's there and he is a illiterate who doesn't know how to write, ask him to hold a pen and write, you will find उसके लिए was बहुत difficult task. It's a very, very difficult task for him to pick up a pen and to put a write. And how do you draw? It's a very, very difficult task for that person. Why? Because his new neuromuscular thing is not there. And why does everything changes? See, the way we write, we practice it. Even in our schools, we have practice writing.
जब हमने प्रैक्टिस किया, एक एक वर्ड लिखना शुरू किया, एक सबका हर वर्ड का फॉर्मेशन आया, दैट वर्ड फॉर्मेशन ऑफ एवरी वर्ड वॉज एंड यू प्रैक्टिस इट फॉर मेनी टाइम वेन यू प्रैक्टिस इट देन इट बिकेम अ हैबिट इट बिकेम अ स्टाइल ऑफ योर्स एंड वेन इट बिकेम द स्टाइल ऑफ योर्स इट वाई इट बिकेम अ स्टाइल बिकॉज there was a neural pathway, there was a complete way which was created and that decided the way you will write. And you will be surprised to see that your handwriting has not changed from class 10th to now, till now, it is same. आपका हैंडराइटिंग से कुछ चीजें चेंज होंगी, वो ग्राफोलॉजी में कवर होती है, क्या चीजें चेंज हो जाती है कैसे एंड आज के सिचुएशन में कैसे, बट अगर आपको अभी भी आपका हैंडराइटिंग सैंपल पुराना दिखा, 20 साल पुराने आप स्कूल में गए, वहां पे आपकी कॉपी मिली, नाम नहीं है आपका, आप फिर भी पहचान जाओगे आपके कॉपी कौन सी है, आपने क्या लिखा है, कहाँ लिखा है, कैसे, बिकॉज आपकी हैंडराइटिंग का भी फेस है, बिकॉज क्यों, क्योंकि वो आपका जो कनेक्शन है वो है. एंड देयरफॉर व्हेन यू चेंज योर सिग्नेचर, व्हेन यू चेंज योर सिग्नेचर यू आर चेंजिंग दैट न्यूरल पाथवे विच इज ऑलरेडी बीन मेड. अभी गलत तरीके से साइन कर रहे थे तो एक गलत कनेक्शन, गलत पाथवे बनना था, गलत रास्ता बना हुआ था, अभी वो रास्ता ठीक होगा, नया रास्ता बनेगा. हाँ टाइम लगेगा, ये ऐसा नहीं है, हाँ उतना ही टाइम लगेगा जितना किसी और रेमेडी में लगता है. जो एस्ट्रोलॉजी में हम रेमेडी देते हैं, 40 दिन तक आप गाय को खाना खिलाइए, कबूतर को दाना डालिए, 43 डेज तक टेम्पल जाइए, यहाँ जाइए, वहाँ जाइए, वो बहुत सारी चीजें होते हैं विच आर बेस्ड ऑन नंबर ऑफ डेज एंड दैट इज ऑल्सो सबकॉन्शियसली ड्रिवन. बट यस विथ सिग्नेचर, इफ यू बिलीव इट और नॉट बिलीव इट, यू हैव फेथ इन दिस और यू डोंट हैव फेथ इन दिस, doesn't matter, you will see. And how do you, जब change आएगा आपकी life में तो आपको कैसे महसूस होगा कि change आया, आपका reaction बदल जाएगा, the way you used to respond to some certain things that will change. You अभी तक आपको नई नजर आ रही थी चीजें, वो नजर आनी शुरू हो जाएंगी and it will not take much, minimum 3 months is what we say, you have to practice the signature. And if you don't practice for 3 months, and actually they say you have to write it for 1 lakh time, at least for 1 lakh time, you have to write your signature. Why they say this? Because it is our subconscious, that the pathway जो बना हुआ है ना हमारा, especially handwriting का, ये हमारा एक साल की age से बना हुआ, one till date. You can say how many months you have to practice. जो जितनी आपकी एज है उतने महीने आपको प्रैक्टिस करेंगे तो आपका वो बिल्कुल चेंज, आप 100% एज अ पर्सनालिटी चेंज हो जाए. और ज्यादा भी प्रैक्टिस नहीं करना, आप एक पेज करिए, दो पेज करिए, या 1 लाख बार आप कर लीजिए. तो ये अगर किसी को ये सिग्नेचर अपनी लाइफ में चेंज लाना है या कोई भी चीज चेंज करनी है, आप ये सिग्नेचर के थ्रू 100% कर सकते हैं. एंड आई एम नॉट सो श्योर ऑन द रेमेडीज इन एस्ट्रोलॉजी or any other remedy, name change remedy in numerology or any other remedy, but I'm 100% sure with signatures, because there is a psychological aspect, very big psychological aspect attached to the signature, and it is not easy. Don't think it is easy. आप 10 बार साइन करेंगे उसके बाद 11-12 साइन जो होगा 11th and 12th sign will be same as the old one, formation will become the same. क्यों? बिकॉज योर सबकॉन्शियस माइंड विल फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट. अरे ये क्या कर रही है, दिस इज नॉट, इज नॉट इट, योर माइंड इज नॉट कंफर्टेबल द वे यू आर राइटिंग, यू आर आस्किंग द माइंड टू चेंज एंड द माइंड विल टाइम एंड अगेन विल टेल यू नो, गो बैक टू योर ओन स्टाइल, गो बैक टू योर ओन स्टाइल. बट द मोर यू प्रैक्टिस, द मोर यू डू करेक्टली, साइन करेक्टली, यू विल सी थिंग्स आर चेंजिंग इन योर लाइफ, यू विल सी दैट हैपनिंग एंड दैट थिंग टू मेक इट यू नो visible, क्या हो रहा है, चेंज क्या आ रहा है, इट विल ओनली टेक 1 month, ओनली 1 month, इन 1 month यू विल सी द डिफरेंस. सो यस आई ऑलवेज से दिस 100%. तो अगर आप लोग कुछ चेंज करना चाहते हैं लाइफ, जरूर 100% चेंज होगा सबकी लाइफ, दिस इज सिग्नेचर प्रैक्टिस करना, दिस सब मेजर. एंड इट इज नॉट कोई ऐसा किसी की कहीं सुनी बात पे या कोई ऐसा फेथ और बिलीफ की बात नहीं कर रहे हैं. Other remedies which we do, they work on your faith or belief. In this, you have faith, you don't have faith, you believe it or don't believe it, doesn't matter. It will 100% work because it is tricking your subconscious mind, it is doing nothing. It is changing that pathway. So therefore, now onwards you can say ki ye aapka jo signature hai,
ये चीज होगा। अभी मैंने आप लोगों को बोला सबको कि एक राइटिंग लिखनी है, कुछ लिखना है किसी भी चीज के बारे में लिखिए आप, और फिर मैंने बोला साइन करिए, ठीक है। पॉपुलर अगर हम ऐसे ही नॉर्मल कोर्स करते, कंप्लीट कोर्स नहीं होता तो मैं आपको लिखने के लिए नहीं कहता, सिर्फ सिग्नेचर पे ही बोलता। अभी क्या है, हैंड राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कोई भी सिग्नेचर देख के, देखिए सिग्नेचर देख के भी हम बता देंगे, अगर हैंड राइटिंग हमारे पास नहीं है तब भी आप बता पाएंगे किसी के बारे में या अपनी भी चीजें देख पाएंगे, लेकिन अगर हैंड राइटिंग है, राइट वे टू सी द सिग्नेचर इज टू चेक विद हैंड राइटिंग, हैंड राइटिंग कैसी है और सिग्नेचर कैसा है, दोनों चीजों को चेक करना ही जरूरी है। We'll check both of them and then we'll see. So people who have not written today, please, a humble request, write few lines, choose a topic, any topic. You can choose the current Olympic Games, you can choose COVID, you can choose lockdown, you can choose anything. Whatever you wish to, what does success mean to you? Write few lines, 4, 5, 6 lines, not much. Pura page nahi likhna, graphology mein pura page dikhaya jayega. Dekho pura page aur main samne likhwata hu. कोर्स करते हैं तो पहले 15 मिनट आप जो भी लिखा है वो नहीं लिख के इमीडिएटली फोटो खींच के आपको भेजना, वो ग्राफोलॉजी में यहाँ की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आप 4-5 लाइनें लिखिए, लिखिए खुद के लिए लिखिए और फिर उसके बाद 3 बार साइन करिए मिनिमम 3 टाइम्स एंड यू विल सी द डिफरेंस। आई कैन शो यू द सिग्नेचर्स ऑफ पीपल व्हेनेवर दे साइन, एवरी साइन चेंजेस, नो टू साइंस आर सिमिलर, एंड बिल्कुल आप उसको उसमें आप लेंस लेके देखेंगे आपको हर साइन में डिफरेंस मिलेगा, हर साइन डिफरेंट आएगा, क्यों? क्योंकि उस टाइम का सबकॉन्शियस आपका जो न्यूरल न्यूरोमस्कुलर आपका जो पाथ है उसमें चेंज होता है, लॉट देर आर लॉट ऑफ फैक्टर्स, पेन कैसे पकड़ा आपने, लिखने हुए साइन करते समय नीचे जगह कम रह गई, लैक ऑफ स्पेस व्हेन यू आर साइनिंग, यू आर साइनिंग इन अ डिफरेंट एनवायरमेंट, देयर आर लॉट एनवायरमेंटल फैक्टर्स आल्सो प्ले देयर पार्ट। यस, सिग्नेचर इज वी विल हैव टू कंपेयर सिग्नेचर विद हैंडराइटिंग, क्या क्या कंपेयर करेंगे सिग्नेचर में, हम हैंड राइटिंग में असेंशन कंपेयर करेंगे कि हैंड राइटिंग का असेंशन कैसा है और सिग्नेचर का असेंशन कैसा है। बहुत सारे लोग होंगे सिग्नेचर एकदम हैंड राइटिंग स्ट्रेट लाइन है और असेंशन ऊपर जा रहा है चीजों के, बट हम चेक करेंगे क्या चीज है, आप भी चेक करिएगा साइज ऑफ द हैंड राइटिंग एंड साइज ऑफ सिग्नेचर, कितनी बड़ी हैंड राइटिंग आपने लिखी और कितना बड़ा आपका साइन है, वेरी इंपॉर्टेंट। स्लांट ऑफ हैंड राइटिंग एंड स्लांट ऑफ सिग्नेचर, अभी ये टेक्निकल वर्ड्स मैं आपको धीरे धीरे समझा दूंगा, स्लांट कुछ नहीं है, आपका हैंड राइटिंग राइट हैंड साइड पे झुका हुआ है, लेफ्ट झुका हुआ है या स्ट्रेट है, बस उतना ही स्लांट है। अभी हम ग्राफोलॉजी नहीं पढ़ रहे जिसमें कि हमें कई सारे स्लांट्स पढ़ने पड़ते हैं, बट यहाँ पर सिर्फ 3 तरीके से देखिएगा कि सिग्नेचर आगे की तरफ झुका हुआ है, मतलब हैंड राइटिंग राइट की तरफ झुका है, लेफ्ट की तरफ है या स्ट्रेट है। इज देयर एनी लेफ्ट हैंडर इन द ग्रुप, कोई लेफ्ट हैंडर है क्या? Who writes with the left hand? वो थोड़ा सा कई बार उसके उसके लिए स्टांट में हम थोड़ा सा रियायत देते हैं थोड़ा सा, बट बाकी मेजोरिटी 95% पीपल आर राइट हैंडर ओनली, सो विच इज ओके। अच्छा, अनदर थिंग, सिंस वी टॉकिंग अबाउट राइट एंड लेफ्ट, आपने सुना होगा कि राइट हैंड पीपल यूज देयर लेफ्ट ब्रेन मोर एंड लेफ्ट हैंड पीपल आर यूज देयर राइट हैंड राइट ब्रेन, ऐसा सुना हुआ होगा आप लोगों ने, एंड विच इज अ कंप्लीट मिथ, बकवास है, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है ऐसा कि राइट हैंड वाले लेफ्ट ब्रेन ज्यादा यूज करेंगे, लेफ्ट वाले राइट हैंड, कुछ भी नहीं है, ठीक है, देयर इज नथिंग ऑफ दैट सॉर्ट, वी ऑल यूज द सेम सिमिलर काइंड ऑफ ब्रेन, ऑल सब कुछ यूज करते हैं ब्रेन, ऐसा कुछ भी नहीं है, नहीं यूज करते हैं। ये प्रेशर, देयर इज समथिंग कॉल्ड प्रेशर, प्रेशर क्या होता है, जैसे हम पेन से सब साइन करते हैं तो हम कितना वेट डालते हैं पेन के ऊपर साइन करते समय, तो यू वुड हैव सीन जब आप साइन कर रहे हैं इवन विद द जेल पेन यू विल सी फील द यू कैन फील द इम्प्रेशन ऑन बिहाइंड द पेज, पेज के पीछे आप हाथ लगाएंगे तो उसका इम्प्रेशन आपको दिखाई दे पेपर पे हैंड राइटिंग का, वो जो चीज़ है उसको प्रेशर बोलते हैं, कितना नीचे तक दिख रहा है। कई बार हम लिखते हैं बड़ा दबा के लिखते हैं तो बहुत नीचे तक दिख रहा है, ये बड़ा अच्छा बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है दबा के लिखना, और क्यों लिखते हैं, यू विल फाइंड लॉट ऑफ किड्स डू दैट, व्हेन किड्स राइट they write with very they'll write with a very heavy hand, they'll press it right, and but when you grow old the pressure at times decreases, and there are certain people who would write with a very low pressure, pata hi nahi chalega piche page mein kuch likha bhi hai ki nahi, wo bhi chahiye signature pe hum usme baat karenge।
असेंशन. तो डिसेंडिंग सिग्नेचर एंड असेंडिंग राइटिंग. सिग्नेचर नीचे जा रहा, हम ज्यादा इस पर असेंशन पे नहीं वो करेंगे, क्योंकि हैंड राइटिंग का जो असेंशन है उसको हम बेसलाइन बोलते हैं. बेसलाइन इज अ कंप्लीट डिफरेंट सब्जेक्ट इन ग्राफोलॉजी. बट यस, डिसेंडिंग सिग्नेचर है और असेंडिंग राइटिंग अगर किसी का, तो इसका मतलब ये है कि अंदर से तो अच्छा है, इज वेरी हैप्पी बिकॉज असेंडिंग राइटिंग है, राइटिंग ऊपर जा रहा है, दिस इज गुड. एंड द पर्सन इज फीलिंग गुड इन मेंटली, अंदर से मेंटल एनर्जी है, इज फीलिंग गुड अबाउट इट. बट पब्लिकली अपनी पब्लिक इमेज को लेकर थोड़ा सा डिप्रेस्ड है. वो कुछ होगी, कोई बात होगी, हो सकता है उसके लिए गलत हो. और इसीलिए द सेम रीजन ये असेंशन जो है ना हमारा चेंज हो जाता है कई बार. आप जब तीन साइन, इसीलिए हम लेते हैं तीन साइन में आप चेक करेंगे तो कई बार ऐसा होगा कि असेंशन आपका ऊपर नीचे होगा. किसी में असेंशन ठीक होगा, पहले पहला साइन बिल्कुल स्ट्राइट राइट किया आपने ऊपर असेंडिंग, दूसरा थोड़ा नीचे, तीसरा स्ट्रेट ही होगा ऑलमोस्ट. ऐसा भी आप देखेंगे, ऐसा भी बहुत बहुत बार लोगों के सैंपल्स में देखेंगे. यस, बट उसमें हम ज्यादा नहीं करेंगे. असेंडिंग असेंडिंग सिग्नेचर है, डिसेंडिंग राइटिंग है. पर्सन इज डिप्रेस और डिजेक्टेड इंटरनली बट इज ट्राइंग टू पुट अप अ ब्रेव फेस इन फ्रंट ऑफ द पब्लिक. वो अपनी पब्लिक में दिखाना चाहता है कि ही इज नॉट डिप्रेस्ड, ही इज नॉट happy or he's very happy, he's very is doing good. इसीलिए ये सारी चीजें चेक करने के लिए एक्चुअल में क्या है और दिखा क्या है. सो इट इज हैंड राइटिंग से जब हम कंपेयर करेंगे सिग्नेचर को, वील कम टू नो वॉट द पर्सन एक्चुअली इज एंड वॉट इज ही ट्राइंग टू शो. सो यू नो इज द पर्सन राइट, सही जो है वही दिखा रहा है, ओरिजिनल है, जो इज नॉट फेकिंग इट और ही इज मेकिंग इट. तो इफ ही इज फेकिंग इट or if he is trying to project a picture which is not actually the same, he is trying to build on that picture, with the, you clearly know when you compare the handwriting. So this is ascension and descending signatures will compare to handwriting. Now we come to a very important thing, which is size. Now size kya hai? Size bada important cheez hai. Size of the handwriting. आप लोग ने सबसे बड़ी साइज की हैंडराइटिंग कहाँ पे देखी? Which place do you see the biggest handwriting? Anything which is written biggest? In a very bold. अमिताभ बच्चन. नहीं, अमिताभ बच्चन छोड़ दीजिए, अमिताभ बच्चन नहीं, मैं हैंडराइटिंग की बात कर रहा हूँ. लिखा हो नॉर्मल होर्डिंग्स में, होर्डिंग्स और बैनर्स. होर्डिंग बैनर्स, हाँ, होर्डिंग्स एंड बैनर्स पे जो मूवी का पोस्टर होता है, अमिताभ बच्चन की मूवी का पोस्टर होता है, उसका नाम इतना बड़ा बड़ा लिखा होता है. तो ये क्यों बड़ा लिखा होता है? क्योंकि होर्डिंग्स पे, इन सब पे होता है. और जो टर्म्स एंड कंडीशन, जो अपने क्रेडिट कार्ड की जो एप्लीकेशन आप साइन करते हैं, बैंक लोन की जो एप्लीकेशन साइन करते हैं, वो फाइन प्रिंट्स में होता है, उसको पढ़ नहीं सकता आम आदमी, नहीं पढ़ सकता. ठीक है, तो इतने फाइन प्रिंट्स में होते हैं. उसी तरीके से आपकी हैंड राइटिंग भी होती है. साइज होता है, कितना बड़ा साइज आपकी हैंडराइटिंग का और कितना बड़ा आपका आप वो लिख रहे हैं. लार्ज राइटिंग जिनकी होती है, बड़ी हैंडराइटिंग जिनकी होती है, बड़ा बड़ा जो लिखते हैं, वो जनरली अटेंशन, नेचुरल अटेंशन सीकर होते हैं. इसीलिए आप देखेंगे कोई भी सेलिब्रिटी है, स्पेशली मीडिया वाला, कोई भी हीरो, कोई भी हीरोइन, उन सबकी हैंडराइटिंग सिग्नेचर सब बड़े बड़े होंगे, तो दे आर नेचुरल अटेंशन सीकर. अगर वो अटेंशन सीक नहीं करेंगे तो फिर वो उनका काम कैसे चलेगा? They want people to look at them. इसलिए सिंपल है, उनका हैंडराइटिंग जो साइज है वो बड़ा होगा. ये मैं हैंडराइटिंग की बात कर रहा हूँ आपको, बहुत ब्रीफ में बता रहा हूँ. इसके लिए तो काफी मेजर है, ग्राफोलॉजी में भी मेजर, कितना सेंटीमीटर, कितना मिलीमीटर, कितना मिलीमीटर से कैसे, एंड कई सारे इसके वेरिएशन है. बट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं लार्ज हैंडराइटिंग, मतलब बड़ी है, इसका मतलब यू लुक एट द बिगर पिक्चर. अगर आपकी हैंडराइटिंग बड़ी है तो आप यू लुक एट द बिगर पिक्चर. बिगर पिक्चर का मतलब हो गया कि आप एक तो नेचुरल लीडर्स हैं, आप ज्यादा बारीकी में नहीं घुसते किसी चीजों को, ऊपर ऊपर से देखते हैं और चल जाते हैं. विच मीन्स दैट यू डोंट लुक एट द फॉरेस्ट एज अ पिक्चर, यू डोंट लुक एट द इंडिविजुअल ट्री. आप जंगल देख रहे हैं, उसके अंदर कौन कौन से पेड़ लगे उसको, उसके बारे में आप नहीं जान. तो ऐसे लोग जो होते हैं जो बड़ा बड़ा लिखते हैं, ये लोग जनरली लीडरशिप इसलिए कहते हैं, उनको डेलीगेशन मालूम है, घुसते नहीं बीच में, किसी के काम में अड़चन नहीं डालनी, चिक चिक नहीं करना, कुछ नहीं करना. नॉर्मल दे आर लाइक दे विल सी दैट थिंग फ्रॉम अ 30,000 फीट जिसे कहते ना, वो हाइट से देख के, ऊपर ऊपर से देख के, एंड दे विल टेल क्या करना क्या नहीं करना. फाइन प्रिंट या छोटी राइटिंग जो कर रहे हैं, सो दे दीज पीपल दे आर द बेस्ट अकाउंटेंट्स इन द वर्ल्ड. दीज पीपल आर द जिस बारीक काम कर रहे हैं, जिसको ना महीन काम कर,
जिसको पर्सन हु हैज अ वर्क टू गेट इनटू नीटिग्रिटीज ऑफ थिंग्स इनटू डिटेल्स कंप्लीट डिटेल्स में जाने का टेंडेंसी जो जितना डिटेल में जाना है वो लोग ऐसा काम करेंगे सो दे आर जनरली स्केप्टिकल सेल्फ सेंटर्ड पीपल लेस कॉन्फिडेंट अबाउट बिगर थिंग्स बड़ा नहीं सोच सकते छोटा ही सोचेंगे ऐसे लोगों को काम कौन सा करना चाहिए जहाँ पे डिटेलिंग का काम सो यू विल फाइंड लॉट ऑफ डॉक्टर्स लॉट ऑफ CAs, chartered accountants, and the, you know, accountants, people who are into accounts, finance, ये वाले लोग थोड़ा बहुत छोटा-छोटा दिखेंगे, into calculation, who are into majorly into calculations, because that requires a lot of stamina to get into details, ये detail में घुसने वाली चीज़ है, ये हो गया basic, बहुत short में handwriting अगर ऐसी आपकी, तो ये आपका basic nature है, अब हम इसको compare करेंगे signature के साथ कि आपका हैंड राइटिंग छोटी है सिग्नेचर बड़ा है हैंड राइटिंग बड़ी है सिग्नेचर छोटा है कितना बड़ा है क्या चीज़ है उसके बारे में बात करें इसीलिए आप लोग भी अपनी हैंड राइटिंग का साइज देखिए और सिग्नेचर का साइज देखिए आई विल ट्राई एंड डेमोन्स्ट्रेट कि कैसे आपने चेक करना है क्या करना है अगर सेम है सिग्नेचर का साइज और हैंड राइटिंग का साइज सेम है ये जो है आपका बता रहा है कि आप फैक्चुअल हैं बड़े ओपन बुक खुली किताब की तरह हैं आपके पास कुछ भी जो आप हैं जैसे आप हैं वैसे ही आप दिखा रहे हैं दुनिया को आप कुछ उस पर मेकअप नहीं लगा रहे आप उस पर कुछ भी अलग नहीं कर रहे यू डो आर नॉट ट्राइंग टू प्रोजेक्ट एनीथिंग एल्स विच यू आर नॉट सो यू नो लेस नो मोर यू आर वेरी तो ऐसे लोग कैसे होते हैं ऐसे लोग काफ़ी रिलायबल होंगे स्टडी होंगे कंजर्वेटिव होंगे थोड़े से कंजर्वेटिव होंगे लेकिन प्राइवेट पब्लिक बिहेवियर दोनों सेम है कुछ छुपाने के लिए नहीं तो अगर ऐसा कुछ होता तो आप कह सकते ना आदमी जेन्युइन है आदमी जो भी है ये द पर्सन इज जेन्युइन द पर्सन इज ट्रस्टवर्दी द पर्सन इज गुड बट ऐसे लोगों के साथ एक प्रॉब्लम है इनका जो इनके जैसे असेंशन वाली जो चीज़ थी वही सेम चीज़ है दीज पीपल विल नॉट अचीव मोर देन देन और ये इनका सक्सेस थोड़ा लिमिटेड हो तो ये हमने चेक किया अब कैसे चेक करना है अगर आपने बिल्कुल एकदम प्रॉपर चेक करना तो यू विल हैव टू चेक लाइक दिस जैसे ये हमने किया ये दिस इज हाउ मच मिलीमीटर इज दिस ये मिलीमीटर कितना है यहाँ पर एमएम और यहाँ पे ये मिडिल जोन ये कितना तो ये जो बीच का है इसको मिडिल जोन बोलते हैं मिडिल जोन वाला जो पार्ट है ये कितना बड़ा है ये कितना है ये नीचे जे जा रहा है ये नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर भी नीचे जा रहा है इसको वी आर नॉट काउंटिंग दैट व्हेन यू चेक द साइज ऑफ द हैंड राइटिंग एक तो ओवरऑल देख के आपको पता लग जाएगा आपको यू आर फाइंडिंग द हैंड राइटिंग एंड सिग्नेचर सेम ऑफ सेम साइज ये आपको सेम लग रहा है रेज योर हैंड और पुट इट ऑन चैट डज दिस हैंड राइटिंग एंड सिग्नेचर लुक्स यू सीम्स मतलब आपको एक जैसा लग रहा है कि आपको ऊपर छोटा बड़ा दिख रहा है मुझे तो छोटा बड़ा लग रहा है सर कौन सा वाला ये जो राइट साइड में आपने जो बताया लिखवाया है हाँ. ये रियल मीनिंग और मुखर्जी हाँ. इसके अंदर आई कैन सी द हैंडराइटिंग यू नो सिग्नेचर थोड़ा मेरे को फिर भी बोल्ड लग रहा है रेदर देन द हैंडराइटिंग सी देयर वो थोड़ा डिफरेंस लग सकता है आपको रीजन बीइंग कि ये सिग्नेचर नीचे लिखा अलग से लिखा एंड ये पूरा एक फ्लो में लिखी हुई हैंड राइटिंग है तो व्हेन यू चेक तो ओवरऑल वैसे भी देखेंगे थोड़ा सा बड़ा आपको सी वेरी स्लाइट इंक्रीज इज समथिंग विच इज ओके मतलब हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर 19-20 तो रहेगा ही बट अगर आप मेजोरिटी चेक करेंगे मेजोरिटी ऑफ द लेटर आप चेक करते हैं और मेजोरिटी ऑफ द लेटर आप उसमें चेक करेंगे इट इज ऑलमोस्ट सिमिलर ज्यादा बड़ा नहीं है ज्यादा छोटा नहीं है इट इज सेम यूएन इन द सेम थिंग यहाँ पे जैसे मानव जान लिखा है इधर भी सेम तरीके से मानव जान लिखा है असेंशन थोड़ा सा है इसमें बट इट इज सेम दिस इज अगेन सिमिलर साइज ऑफ हैंड राइटिंग सो दे आर जनरली अ जेन्युइन काइंड ऑफ पीपल गुड पीपल तो ये आपको बिकॉज ये आपको अब चेक करना है अब आपको थोड़ा सा टेक्निकल जाके चेक करनी है अपने सिग्नेचर्स को अपनी हैंड राइटिंग को कि वो सेम है कि बड़ी लग रही है कुछ जो बड़े होंगे मैं आपको बड़ा दिखाऊंगा जब तो आप कहेंगे हाँ ये देखो ये बड़ा है ठीक है अभी आपको सेम ये बड़ा दिख रहा है अभी बड़ा आपने दिखा ये लेट मी शो यू बड़ा कौन सा होता है स्लाइटली लार्जर फिर होगा थोड़ा सा बड़ा बहुत ज्यादा बड़ा नहीं थोड़ा बड़ा सो एक और टिप फॉर एवरीवन इफ योर सिग्नेचर इज स्मॉलर और इक्वल टू योर हैंड राइटिंग यू हैव टू इंक्रीज इट
उसका साइज सिग्नेचर का हैंडराइटिंग से बड़ा ही होना चाहिए, क्योंकि ये आपके सेल्फ एस्टीम को बताता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस को बताता है, ये आपके पब्लिक की, पब्लिक को फेस करने की क्वालिटी के बारे में बात करेगा। यू हैव दैट इनफ इन यू की दैट यू कैन फेस द पब्लिक, यू हैव दैट क्वालिटी टू स्पीक इन पब्लिक, यू हैव दैट क्वालिटी टू रिप्रेजेंट योर सेल्फ इन पब्लिक, अपनी इमेज को, बिकॉज थोड़ा सा बड़ा हमें अपना रखना पड़ेगा, थोड़ी सी इन्फ्लेट करनी पड़ेगी हमें अपनी ईगो को कह लीजिए या अपने आप को कह लीजिए, यू हैव टू इन्फ्लेट योर सेल्फ टू यू नो टू फेस दैट पब्लिक। सो इसलिए आपकी साइज जो है सिग्नेचर का थोड़ा बड़ा होना चाहिए। हाँ, पिछला वाला जो सिग्नेचर था उसमें भी आप कह सकते हैं कि इट वॉज सेम सिमिलर, थोड़ा सा बड़ा ही था, बट सिग्नेचर, इफ साइज ऑफ द सिग्नेचर इज बिग दैट इज गुड, वेरी बिग इट हैज अ डिफरेंट थिंग, बट अगर आपका सिग्नेचर साइज थोड़ा भी बड़ा है इट्स वेरी गुड, सेल्फ वर्थ मालूम है आपको अपनी, इसीलिए आप अपना जो साइज है सिग्नेचर का, ऐसे लोग क्या करेंगे सिग्नेचर का साइज बड़ा होगा तो, ये लोग अगर आपको अपना सेल्फ, आपके अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है, यू हैव दैट सेल्फ कॉन्फिडेंस इन यू, यू हैव दैट सेल्फ एस्टीम इन यू, यू विल नॉट बज ऑन एनीथिंग विच यू आर डूइंग, आप लोग आप अपने आत्मविश्वास के साथ, अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ, अपने हाई सेल्फ, आपको अपनी वर्थ मालूम, यू नो योर वर्थ, यू विल नॉट अंडर सेल योर सेल्फ, यू विल नॉट अंडर यू नो अंडर परफॉर्म और अंडर सेल योर सेल्फ, यू विल प्रॉब्ली ट्राई एंड गेट बेस्ट ऑफ वॉट यू डिजर्व, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। फर्स्ट थिंग वी लर्नड, सिग्नेचर शुड हैव असेंशन, सेकेंड थिंग इज सिग्नेचर शुड बी larger in size than handwriting, kitna larger wo depend karega aap kitni badi image aap chahte ho public mein dikhana, us pe depend karega, aap celebrity banna chahte ho bilkul aapko signature apni handwriting se kai guna apne signature ka size karna padega, aap chahte ho log aapko dekhe, you want that, yes you should be, you know aapko aapke videos pe like nahi aa rahe, aapki photo pe likes nahi aa rahe facebook pe, aapke रील्स या टिकटॉक आपके चल नहीं रहे, तो आप अपना सिग्नेचर का साइज बड़ा कर लीजिए। ये चीज हम जिनकी शादी नहीं हो रही, ठीक है, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनकी शादियां नहीं हो रही है, शादी के लिए प्रॉब्लम आ रही है होने में, तो उनको भी हम ये सजेस्ट करते हैं इंक्रीज योर साइज ऑफ द सिग्नेचर सो दैट पीपल लुक एट यू, बिकॉज यू हैव टू बी इन सेंटर ऑफ अट्रैक्शन फॉर सर्टेन थिंग्स, यस this increase your size of the signature, very very important, much larger than signature, much larger than the size of the handwriting, jaise yahan par agar hum dekhte hain the signature is very big, handwriting bahut choti hai but signature bahut bada hai, idhar bhi agar hum dekhenge handwriting kuch forget about kya likha kya nahi likha wo nahi samajh mein aa raha, that has a different meaning, completely different meaning, बट यहाँ पर अभी हम देखेंगे लुक एट द साइज ऑफ द सिग्नेचर एंड लुक एट द हैंडराइटिंग, एलिजिबिलिटी भी अभी बच जाइए, एलिजिबिलिटी कल कवर करेंगे, बट इफ यू लुक एट दीज सिग्नेचर्स द साइज ऑफ द सिग्नेचर इज वेरी बिग, सिग्नेचर का साइज अगर बड़ा है दिस मीन्स दैट द पर्सन इज अटेंशन सीकिंग, जो वो है ही इज स्मॉल, हैंडराइटिंग छोटी है मतलब वो अपने आप को छोटा समझता है पर्सनल लाइफ में, लेकिन दुनिया को दिखाने के लिए वो अपने आप को बहुत बड़ी अपनी इमेज प्रोजेक्ट कर, ही इज ट्राइंग टू प्रोजेक्ट अ इमेज व्हिच इज मच लार्जर देन व्हाट ही एक्चुअली इज, यस दीस पीपल आर एक्सट्रोवर्ट, दीस पीपल आर प्रिटेंशियस, दीस पीपल जनरली हैव दैट फॉल्स प्राइड विद देम एट टाइम्स, यस दे आर सेल्फिश ऑल्सो, सो नॉट अ वेरी नाइस पीपल टू नो, उतने थोड़े से उतना ट्रस्ट नहीं कर सकते आप इनके ऊपर, बिकॉज दे शोबाजी में ज्यादा है, एक्चुअल जो है वो नहीं दिखा रहे आपको, थोड़ा ज्यादा है इट इज गुड, बहुत ज्यादा बड़ा है, डिफरेंस इज ऑलमोस्ट ट्वाइस द हैंडराइटिंग और थ्राइस द हैंडराइटिंग, इट इज नॉट गुड, मतलब कितना बड़ा होना चाहिए सिग्नेचर टेक्निकली स्पीकिंग हैंडराइटिंग से, वन एंड हाफ टाइम्स टू टू टाइम्स, नॉट मोर देन, सिग्नेचर इज वन एंड हाफ टाइम्स मोर देन योर हैंडराइटिंग, इट इज गुड, so that means it's a healthy show off of your ego, it is healthy presentation of your ego, but if the signature is more than double the size of your handwriting, it is again something which is not required, which is show off
तो यू लुक एट एनी सेलिब्रिटी, किसी भी सेलिब्रिटी का आप देखेंगे सिग्नेचर, वो सारा सिग्नेचर आपको बड़ा ही ह्यूज, कुड भी अमिताभ बच्चन, कुछ भी आप देखो, किसी का भी सिग्नेचर उठा के देखो, वो सारे सिग्नेचर बड़े बड़े होंगे। दे हैव बीन आस्क्ड टू डू दैट एवरीबडी एंड आर बॉलीवुड, इफ यू टॉक अबाउट बॉलीवुड, बॉलीवुड एवरीबडी इज योर वेरी सुपरस्टिशियस, बहुत सारे सुपरस्टिशियन है, बहुत सारे लोग, मतलब नाम चेंज करना ही जो है वो बॉलीवुड से शुरू हुआ, बॉलीवुड में नाम चेंज हुए तो इसलिए लोगों ने सोचा कि हाँ राजकुमार राव चल गया नाम चेंज करके तो शायद मैं भी चल जाऊंगा, बट ऐसा जरूरी नहीं। तो नाम एंड अगेन सिग्नेचर, सो अगेन दीज आर दीज पीपल आर टॉट हाउ टू डू दिस। तो आपको भी अगर अटेंशन सीकिंग चाहिए, आपकी लाइफ में आपको अटेंशन चाहिए, तो प्लीज इंक्रीज इन्फ्लेट योर साइज ऑफ योर सिग्नेचर, जितना बड़ा करना चाहे उतना बड़ा कर सकते हैं, यू कैन इंक्रीज एज मच एज यू वॉन्ट, इट विल ओनली अट्रैक्ट अटेंशन एंड यू विल सेट, हाउ विल इट चेंज इन योर डेली लाइफ, द मोमेंट यू स्टार्ट राइटिंग अ बिगर सिग्नेचर यू विल सी इन फ्यू डेज यू आर फेसिंग द पब्लिक विद मोर कॉन्फिडेंस, यू आर कंडक्टिंग, इफ यू आर मेकिंग वीडियोज, अपने आप वीडियोज डाल रहे हैं, कुछ अपनी फोटो डाल रहे हैं, यू विल स्टार्ट पोजिंग फॉर अ फोटोग्राफ, अभी आप पोज भी नहीं कर रहे हैं, करेंटली आप फोटो खिंचवाने में झिझक रहे हैं, आपको यू हैव अ यू नो यू हैव अ यू आर कैमरा शाय राइट नाउ, द मोमेंट यू आर स्टार्ट राइटिंग बिगर सिग्नेचर यू बिकम कैमरा फ्रेंडली, आप फोटो भी खिंचवाने लगेंगे, आप अपने आप को अपने वीडियो भी बनाने लगेंगे, क्यों, क्योंकि आपके अंदर वो सेल्फ कॉन्फिडेंस आ जाएगा, यू विल हैव दैट सेल्फ कॉन्फिडेंस टू स्पीक टू एनीवन, यू विल हैव द कॉन्फिडेंस टू फेस द कैमरा, यू विल हैव द कॉन्फिडेंस टू डू लॉट ऑफ अदर थिंग्स विच यू करेंटली बिकॉज ऑफ लैक ऑफ कॉन्फिडेंस एंड लैक ऑफ सेल्फ एस्टीम यू आर नॉट डूइंग। आपको अपनी वर्थ पता लगनी शुरू हो जाएगी, सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी वन पर्पसफुली राइट अ बिगर सिग्नेचर, हैव अ बिगर एंड बोल्डर सिग्नेचर than your handwriting, because I believe everybody wants to grow in life. सबको growth चाहिए, सबको कुछ नहीं, अपने status को से बड़ा बनना, current situation से आगे जाना, आगे जाने के लिए दो चीजें हमने भी करी, ascension लाइए signature में, दूसरा size of the signature को बड़ा करें, signature का size आपका handwriting से बड़ा होगा, तो कितने लोगों के signature के size handwriting से बड़े हैं कि बराबर हैं? मच लार्जर है, बहुत ज्यादा बड़े हैं। डू यू हैव एनीवन, यू कैन पुट इट ऑन द चैट, लुक एट योर ओन सिग्नेचर, लुक एट योर ओन हैंडराइटिंग, हाउ इज इट, बिग स्मॉल, हाउ इज इट? सौरभ जी माइंड इट इज बिग, बट यू टोल्ड मी ना इट्स वन और वन एंड हाफ टाइम्स, तो उसी के बीच में है, इट्स नॉट दैट बिग, बट यस इट्स बिग देन, व्हिच इज गुड, सो दैट्स अ हेल्दी हेल्दी थिंग। ज्यादा बड़ा होता तो फिर उसके बाद फिर वो हो जाता कि हाँ ठीक है, आई वांट टू बोस्ट माय सेल्फ, एंड दिस इज आल्सो इम्पोर्टेंट ना, वी जनरली टेल पीपल कि अगर आपको अटेंशन नहीं मिल रहा, अटेंशन चाहिए, तो उसको आप ज्यादा बड़ा कर सकते हैं सिग्नेचर को, सो दैट यू कैन डू, बट ठीक है अगर थोड़ा भी बड़ा है, वन एंड हाफ टाइम्स तक है, विच इज गुड, दैट्स द हेल्दी साइन, सो एवरीबडी शुड हैव दैट सिग्नेचर विच इज वन वन एंड हाफ टाइम्स बिगर देन हैंडराइट, एवरीवन। Somebody who has a slightly smaller, ये थोड़ा सा insecure हो गया आदमी, थोड़ा shy हो गया nature में, ठीक है, reserve है, and he is avoiding attention. Person is avoiding attention, and it is slightly smaller, not very small, but slightly smaller. These people are generally modest people. जितने बड़े खुद हैं उतना दिखाना नहीं चाहते, और underestimate, ये भी हो सकता है कि underestimation है खुद का. It could be such that these people are, they out of modesty they can behave like this, one factor is that, or out of underestimation of themselves, they don't know, they're feeling low, they're feeling that I'm not I'm not very up to the mark, or I'm lacking something, and therefore I am putting my signature in a smaller size. Dono cheeze ho sakti hai isme, नॉट जस्ट कि ये सिग्नेचर अगर थोड़ा भी छोटा है तो ये आउट ऑफ मॉडेस्टी भी हो सकता है, डाउन टू अर्थ आदमी है, ज्यादा शो ऑफ नहीं करना चाहता, बड़ा ही सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग वाला आदमी, और या फिर वो अपने आप को
एक्चुअल जो है उससे कम समझता है. ही इज थोड़ा सा इनसिक्योर एंड स्मॉल शाय. ही इज फीलिंग स्मॉल और शाय एंड ही इज अवॉइडिंग अटेंशन एट ऑल कॉस्ट. अच्छा, अटेंशन वाले जो बात करी हमने अभी, सेंटर ऑफ अट्रैक्ट अटेंशन और ये प्रैक्टिकल चीजों में कैसे देखेंगे आप इसको? अगर हमें नॉर्मल चीज में देखना है, नॉर्मल डेली लाइफ में देखना है, कैसे देखेंगे? बड़ा सिंपल तरीका है. अगर अब मुझे पहचानना है भीड़ में किसका सिग्नेचर बड़ा होगा किसका सिग्नेचर छोटा होगा, मैं कैसे पहचानूंगा? हाउ वुड यू नो? बड़ा सिंपल है. जिसके पास भीड़ में सबसे पहले नजर जिसके ऊपर गई आपकी, चाहे उसने अजीब से कपड़े पहने, चाहे जिसके उसका हेयर स्टाइल अच्छा हो, दाढ़ी हो, गंजा हो, कोई भी हो, सी आई एम सेइंग दिस एनी एनीथिंग व्हिच इज देयर यू कैन इजीली टेल कि दिस पर्सन इज सीकिंग अटेंशन. हू लुक्स डिफरेंट, पर्सन विल ड्रेस अप डिफरेंटली, पर्सन विल ड्रेस अप डिफरेंटली इफ ही इज सीकिंग अटेंशन. He will probably be the, it could be the best looking or it could be the most ugliest looking, whatever. आपके taste के हिसाब से हो सकता है dress ना पहना हो, possible. But ऐसा भी हो सकता है कि these people are, again, उनकी dressing से आपको पता लग सकता है किस तरीके के लोग ये, कैसा ये signature, इनका size of the signature क्या हो. People. एंड क्या करेंगे अगर मान लीजिए छोटा सिग्नेचर है, जैसे हमने ये क्या स्लाइटली स्मॉलर देन सिग्नेचर, ये लोग क्या करेंगे? ये लोग आप लोगों का अगर छोटा किसी का भी छोटा सिग्नेचर है वो आप मैच कर सकते हैं इस चीज से. जैसे पार्टी में जाना है, ये लोग कोशिश करेंगे कि ये बाद में जाए पार्टी, ठीक है, या जब सब लोग आ चुके हैं तो भीड़ में घुल जाएंगे, कपड़े भी ऐसे पहनेंगे जो नॉर्मल कैमोफ्लाज हो जाए पूरी भीड़, ज्यादा भीड़, और उन्हीं लोगों से मिलेंगे जिनसे मिलना चाहिए, ठीक है. ये मिक्स ज्यादा मिक्स नहीं करेंगे लोगों से, मतलब ठीक है, दे आर ओके, दे आर नॉट, दे डोंट वांट टू शो ऑफ, दे डोंट वांट टू कम इन यू नो गेट द सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, एंड सो दे विल प्रॉब्ली रीच इन मिडल ऑफ द पार्टी एंड लीव अर्ली. बट द पर्सन हु हैज अ बिगर सिग्नेचर देन ही वुड बी द फर्स्ट वन टू अराइव इन द पार्टी एंड ही वुड प्रॉब्ली लीव द लास्ट. क्यों? उसको सेंटर ऑफ अट्रैक्शन है, लोग उसको देखेंगे, उससे बात करेंगे, उसको वो सब चाहिए. ये सब चीजें, सो यू हैव टू स्टार्ट रिलेटिंग दीज थिंग्स टू डेली लाइफ. इसका डेली लाइफ का इंटरप्रिटेशन क्या होगा? हाउ वुड दिस पर्सन बिहेव इफ दिस इज अ काइंड ऑफ अ सिग्नेचर? हाउ वुड ही बिहेव? ये कैसे कपड़े पहनेगा, किस तरीके से दिखेगा, क्या करेगा डेली डेली अपने बिहेवियर में, क्या क्या चीजें हम उसमें देख सकते हैं? सो ऑल दीज थिंग्स यू शुड स्टार्ट रिलेटिंग टू इट. Size much smaller than handwriting. बहुत ही छोटा है. Handwriting से बिल्कुल ही छोटा अगर signature है तो क्या आएगा signature में? अभी signature का size बिल्कुल एक, ये same चीज है जैसे extra large वाला है, वही same चीज extra small में भी आती है. Same चीज. Extra large क्या करता है? उसको भी attention चाहिए, extra small को भी attention चाहिए. अगर paper में एक handwriting बड़ी बड़ी लिखी है और signature बिल्कुल छोटा सा किया हुआ है तो आपकी नजर हैंडराइटिंग से पहले सिग्नेचर पे जाएगी. दैट इज व्हाट द पर्सन वांट्स, दैट इज व्हाट द पर्सन वांट्स. टू सीक अटेंशन देयर आर टू वेज. वन, टू बी वेरी हल्ला मचा के और नो नाच गाने नाच गा के आप अटेंशन ले सकते हैं. दूसरा, आप रो के ले सकते हैं, नो क्राइंग बेबी, क्राइंग बच्चा या तो रोता है या खेलता है. जब अटेंशन बड़े होके नहीं मिलती तो छोटा मतलब वो रोना धोना शुरू हो जाता है. अटेंशन सीकिंग अगर छोटे वाला अगर कर देता है तो दैट इज बेसिकली समथिंग विच इज पर्सन इज ट्राइंग टू शो दैट इज वेरी स्मॉल. गरीब है बेचारा, बड़ा दयनीय हालत में है, बहुत ही इज लाइक इन टू वेरी ऑब्सक्योर, वेरी he wants to be noticed easily. बहुत छोटा, अपने आप को बहुत छोटा कर दूंगा मैं तो आप उसको, मेरे को भी आराम से नोटिस कर पाएंगे, और अगर मैं बहुत बड़ा करूंगा तो भी आप नोटिस कर पाएंगे, डिपेंडिंग ऑन द हैंड. दोनों ही चीजें गड़बड़ है, मतलब द पर्सन जो है वो अपने आप को सही नहीं दिखा रहा. इफ वी टॉक अबाउट द साइज ऑफ द हैंडराइटिंग, सो दोनों ही चीजें इन बोथ वेज, वन इन अ डिफरेंट वे, दिस इज इन अ डिफरेंट वे. वन वुड प्रॉब्ली ट्राई टू वेयर लाउड क्लोथ्स, जैसे रणवीर सिंह कपड़े पहनते,
उस तरीके के कपड़े पहन के अटेंशन सीकिंग, दैट इज अ लार्ज सिग्नेचर. और somebody who's like always crying, always in a, you know, for the wrong reasons in the media, is somebody who will write very small sign. ये दोनों चीजों का difference है, but मकसद दोनों का attention seeking ही है. So this was for the size thing. And चलिए ये इसमें over emphasize capitals. अच्छा अब ये आपको अगर दिखे किसी का सिग्नेचर जिसमें आपने किसी ने बोला भी था कि पहला लेटर जो है बड़ा बहुत बड़ा होता है, फर्स्ट लेटर बहुत बड़ा डाला हुआ है किसी ने, तो उसका क्या मतलब है? तो ये मतलब है कि उसको फर्स्ट लेटर ऑफ योर सिग्नेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ इट इज वेरी बिग, वेरी बिग मतलब अगले लेटर से कैसे हम कंपेयर कैसे करेंगे वेरी बिग या वेरी स्मॉल, वील कंपेयर इट विद द फर्स्ट लेटर एंड द सेकेंड लेटर. अगर सेकेंड लेटर से बहुत बड़ा है, मे बी 3 to 4 times है या 5 times है, तो यस दैट पर्सन इज he wants to be, he has a desire to be socially prominent. He usko apna stature bahut bada karna, he want to stand out in public, theek hai. Aur wo thoda sa materialistic aadmi hai, usko sari cheeze chahiye life mein, materialistic cheeze chahiye, aur ye kisi bhi extent tak ja sakte hain unko achieve karne ke liye. So they can do anything for achieving this. So look at this signature. A is way bigger than this. यहाँ पे कितना बड़ा है, ये ओवर एम्फेसाइज्ड है, ठीक है. तो यहाँ पे टी जो है फर्स्ट लेटर इज वेरी बिग, मोर देन डबल, मोर देन ऑलमोस्ट द 3 times द सेकेंड लेटर. यहाँ पर अभी ये वाला फिल्मी स्टार वाला नहीं आया है, ये तो फिर भी ठीक है, ये थोड़ा सा और होना भी चाहिए, थोड़ा डबल तो होना ही चाहिए हैंड राइटिंग के अंदर, ओवर एम्फेसाइज पहला लेटर डबल होना ही चाहिए, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. But very large capital letters, very large. ये थोड़ा सा negative again हो गया. See, graphology के अंदर एक rule है, which is called as principle of exaggeration. किसी भी चीज का आप exaggerate करते हैं, मतलब ज्यादा करते हैं किसी भी चीज को, तो उसका opposite सच होता है. मतलब अगर आप जैसे अगर आप बहुत बड़ा लिख रहे हैं, तो आप दिखाने की कोशिश कर रहे हैं आप बहुत बड़े हैं, उसका मतलब ये होता है कि आप अंदर से बहुत छोटे हैं, लेकिन आप उसको कवर अप करने के लिए आप उसको बड़ा दिखा रहे हैं. ये चीज प्रिंसिपल ऑफ एग्जैजरेशन आता है. और जितने भी जब ओवरली हम चीजें देखते हैं, वेरी लार्ज कैपिटल लेटर्स जैसे ये है, ये सेल्फ ऑब्सेशन की बात करेगा, ये बेसिकली आपको बहुत आउटरेजियस बना देगा. ये बहुत सारे सेलिब्रिटीज में मिलेगा आपको, बहुत सारे लोग जो सेलिब्रिटीज हैं वो लोग इस तरीके से लिखेंगे, स्टैंड आउट करेगा. अब इस वाले केस में अगर आप देखेंगे, या नाम तो हमें पता नहीं चल रहा किसका सिग्नेचर है इसके अंदर, नाम पढ़ सकते हैं, बट लुक एट द साइज ऑफ आर. इसके आगे का जो नाम है वो खाई गया, लेटर है ही नहीं. अगर आप इसमें देखें तो पहला नाम जो है वो इतना बड़ा है, और उसके बाद हम तो कंपेयर कर रहे थे ना कि नेक्स्ट लेटर कैसा होगा, कितना बड़ा होगा, नेक्स्ट लेटर है ही नहीं. सो देयर इज नो नेक्स्ट लेटर, and the first letter is very big. So this person is yes, probably self-centered भी होते हैं बहुत सारे लोग, self-obsessed भी होते हैं ये लोग, और ये लोग मतलब एक और इनका एक मतलब ये भी कि दुनिया से दूर रहना चाहते हैं, silos में निकल जाते हैं. Handwriting पूरी देख के चेक कर सकते हैं हम लोग कि ये actually क्या नेगेटिव साइड में जा रहे हैं, मतलब ये आप दुनिया से बड़ा कैपिटल मतलब मैंने रोक दिया अब दुनिया को मेरे साथ बात करने के लिए, वो भी हो सकता है. वी विल हैव टू सी द हैंडराइटिंग आल्सो फॉर दैट कि ये नेगेटिव सेंस में जा रहा है कि ये पॉजिटिव सेंस में जा रहा है. पॉजिटिव सेंस में मतलब कि ये एट सेंटर ऑफ अट्रैक्शन के लिए, ठीक है. और ये अब ये लोगों को फिर ये सेल्फ ऑब्सेसिव होता है इंसान, उसको अपने से ही ऑब्सेशन है, तो ये कि दूसरों को दिस पर्सन विल नॉट केयर फॉर अदर्स, ही वुड प्रोबब्ली डू एनीथिंग टू अचीव हिज एंड्स, मीट करने के लिए कुछ भी कर सकता है, नॉट नेसेसरी आपके सही ट्रैक पे चलेगा. अगेन अ रॉन्ग साइन फॉर एनीवन. ये थोड़े से अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं. ये पहला लेटर आपके खुद का नाम है तो ये आपका ईगो होता है, ये अपने आप को बहुत बड़ा आदमी समझेंगे, दूसरों को बहुत छोटा दिखाने की कोशिश करेंगे हमेशा. अंडरलाइनिंग थॉट इनके दिमाग यही होगा, बाकी सब छोटे हैं यही बड़े हैं सबसे. एंड अप्रिसिएशन के भूखे होंगे बहुत ज्यादा,
ये ग्रेटनेस पे जाएंगे, मतलब ये होता ना कि मैं एक होता आई डिजायर टू बी गुड, आई डिजायर टू बी ग्रेट, मैं चाहता हूँ बहुत बड़ा आदमी बनना अपने आप, वो चीज ये लेटर जो है बड़ा लेटर जो है इस तरीके से इस चीज को डिनोट करे। इसके बाद का लेटर अगर सही लिखा हुआ है फिर तो ठीक है, अगर ऐसा सिग्नेचर दिखता है तो ये थोड़ा सा डेंजरस जोन में आ जाता है, इस आदमी को ट्रस्ट करना थोड़ा मुश्किल। एंड ही सेल्फ ऑब्सेसिव, ये अपने बारे में सोचेगा, अगर मान लीजिए इसको फर्क नहीं पड़ेगा कि इसके घर में क्या, जैसे कुछ सामान खरीद शॉपिंग करने गए अपने लिए कि देखा बाकी लोगों के लिए कुछ ज्यादा समझ रहा है नहीं समझ रहा है चलेगा, बट इट इज लाइक अबाउट हिज ओन सेल्फ, एवरीथिंग इज आई मी माई सेल्फ फॉर दिस पर्सन, वेरी वेरी सेल्फ सेंटर्ड काइंड ऑफ पीपल एंड हाईली ऑब्सेसिव अबाउट देमसेल्फ, अपनी इमेज, अपने ही काम, अपना ही सब कुछ मैं, दूसरे के बारे में ज्यादा नहीं सोचता। That is what the bigger, very, very large capital letter अगर कोई है तो उसके बारे में ये चीज पता लगे। So it is good to have first letter which is, should be big, it should be the, at least the double the size of the letter, और जो आपका second letter है उसका double होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। But अगर वो 4 times, 5 times है या आप पूरा नाम ठीक से नहीं लिख रहे हो, अगला letter ही missing है तो वो problem है। So this is what a very large capital letter अगर आपके उसमें है ये चीज बताओ। Small capital letter, छोटा capital letter अगर आप लिख रहे हैं, basically ये हो गया कि आप जैसे ये वाला सिग्नेचर है इसमें जो साइन है ये छोटा, इसको हमने छोटा बोला हुआ है सिग्नेचर, इसको बराबर ही है, इट इज नॉट, लुक एट दिस सिग्नेचर, दिस इज अ कैपिटल लेटर, बी इज कैपिटल, बट यहाँ एच जो है ये एच इज अगेन इक्वल टू द इक्वल, और इनफैक्ट एच इज टॉलर देन बी, ठीक है। तो ये लोग अपने को अंडर वैल्यू करते हैं, ठीक है, अपनी एबिलिटीज और स्किल्स पे इनको यकीन नहीं है, ठीक है, ये थोड़ा सा ये भी नेगेटिव आ जाता है। पहला लेटर तो बड़ा होना चाहिए, बहुत बड़ा भी नहीं होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, सो 1.5-2 times चलेगा, 2.5 times तक भी चलेगा, नॉट बियॉन्ड दैट। एंड छोटा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बराबर भी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बिकॉज देन यू आर अंडर वैल्यूइंग योरसेल्फ। ये लोग हमेशा जैसे कोई चीज बेच रहे हैं, मतलब मान लीजिए कोई सर्विस दे रहे हैं, हमारे जैसे बहुत सारे लोग ऑकल्ट में, एंड पीपल इन ऑकल्ट दे फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट एट टाइम्स, ऑकल्ट में हीलिंग में टू चार्ज मनी, पैसा मांगने में दिक्कत हो जाती है, कई बार बोल ही नहीं पाते हम लोग कि आप इतने पैसे हैं इस सर्विस के, इतने पैसे, एंड मोस्ट ऑफ द पीपल टेक इट फॉर ग्रांटेड एंड दे डोंट इवन पे, एंड दैट टाइम यू प्रॉब्ली स्टार्ट फीलिंग दैट कि कहीं हमारे अंदर प्रॉब्लम है, आई कांट आस्क मनी फ्रॉम पीपल। वेरी इंपॉर्टेंट, आप अपना फर्स्ट लेटर को बड़ा करिए, ऐसे लोग अगर ये इतना ये साइज होगा दीज पीपल विल हैव अ प्रॉब्लम आस्किंग मनी बिकॉज दे डोंट वैल्यू देमसेल्फ्स, या अपने प्रोडक्ट अपनी सर्विस उसको वैल्यू ही नहीं दे पा रहे। अगर आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, किसी के साथ भी आ रही है, प्लीज इंक्रीज द साइज ऑफ द फर्स्ट लेटर। सी एंड ऑफ द डे इट इज क्वेश्चन ऑफ हाउ सेल्फ कॉन्फिडेंट, हाउ वेल यू नो, हाउ डू यू फील योर सेल्फ वर्थ। अपनी सेल्फ वर्थ अगर आपको मालूम है तो आप बहुत कुछ कर सकते हो, यू कैन एक्चुअली डू लॉट ऑफ गुड इन योर लाइफ। अगर इफ यू डोंट वैल्यू योर सेल्फ, नोबडी विल वैल्यू यू। बेसिक्स बड़ा ही सिंपल एक प्रिंसिपल है, इफ यू वैल्यू योर सेल्फ पीपल विल वैल्यू यू, इफ यू वैल्यू योर, इफ यू डोंट वैल्यू योर सेल्फ नोबडी विल वैल्यू। सबसे पहले तो अपने आप को ठीक कर, अपनी सेल्फ वर्थ हमें खुद समझनी है, हम व्हाट इज इट दैट यू आर वर्थ फॉर, एंड इफ यू गेट दैट, इफ यू नो दैट, देन पीपल विल स्टार्ट वैल्यू। अदरवाइज तो आप वैसे ही वो हमारे 1960s की जो निरुपा रॉय है उसी टाइप के आप रह जाएंगे। आपको एक्शन दिखाना, आपको कुछ करना, मतलब यू देर आर सर्टन पीपल, यू डिसाइड, देर आर सर्टन पीपल हु आर ऑलवेज ऑन अ, यू नो, दे विल टेक फ्लैग फ्रॉम एवरीवन, एंड देर आर सर्टन पीपल हु विल गिव दैट टू एवरीवन, गिव इट बैक टू पीपल हु डोंट रिकॉग्नाइज देयर सेल्फ वर्थ, हु डोंट हैव देयर सेल्फ एस्टीम और सेल्फ कॉन्फिडेंस, are the ones who will face failures, dejection,
रिजेक्शन इन देयर लाइफ्स. सबसे पहले अपना सेल्फ और समझिए, उसको बढ़ाइए. उसके लिए जरूरी है जो जो बातें हमने करी वो सारी चीजें इंपॉर्टेंट है. एंड अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम्स हैं, आप छोटा सा एग्जांपल है ये, कि आप पैसे नहीं मांग पा रहे हैं किसी से, आप सिर्फ ये करके देखिए एंड विद इन अ मंथ यू विल पुट अप, यू विल फाइंड अ वे हाउ टू आस्क मनी अबाउट फॉर योर सर्विसेज वेरी वेरी इजीली. अब ये स्मॉल साइज एज द रेस्ट ऑफ द सिग्नेचर जो है, अब ये तो सिग्नेचर हैंडराइटिंग में स्मॉल स्मॉल साइज जो फर्स्ट कैपिटल है, दिस इज स्मॉल. अगर आप अपना नाम लिखना शुरू कर रहे हैं, यू आर साइनिंग विद अ स्मॉल लेटर, अगेन दिस इज, यू डोंट हैव एनी एम्बिशन इन माइंड, देन डोंट ब्लेम लक, डोंट ब्लेम मेरे सितारे खराब है, टाइम खराब चल रहा है. कुछ खराब नहीं चल रहा, आप खुद ही तैयार नहीं है कुछ चीज अचीव करने. यू आर नॉट रेडी, यू आर नॉट प्रिपेयर्ड टू गिव इट मोर टू अचीव. ये जो फर्स्ट लेटर स्मॉल, बिग नो, ये नहीं रखता. आई होप नोबडी हैज दैट, बिकॉज वी हैव अ टेंडेंसी राइट अ कैपिटल लेटर फर्स्ट. सो बट फर्स्ट लेटर से छोटा है तो कुछ नहीं मिलता. Excuse me, sir. I have a doubt here. Yes. If the signature first letter is a small letter, and it is the size of it is big, then even does then, it indicate anything yes. different? Yes. Even then it's a problem. Even then it should not be there. But then it shows that it's a poor size is bigger. Overall size is bigger, which is fine. That means that person also shows that self confidence. But उसको अपने ऊपर यकीन नहीं. अभी भी उसको थोड़ा सा problem आएगा. Start to correct. Yes, first letter should always be capital. So always be capital. Always be capital. At least 1.5 to 2 times the next letter. Size of the next. Okay. ये technical है, थोड़ा 1.5 से 2 गुना होना चाहिए. 4 गुना 5 गुना रहेगा तो 4-5 times is again a point. Then it shows a different thing. Okay. So any further questions on size to whatever we have done today? Anything which you would like to share? What you have done? I know a lot of technical stuff has gone today. So, but yes, sir. So you can ask question. Yes, yes. Sir, namaste. Namaste. Sir, आपने the big letters के बारे में बताया था graphology में. So teaching profession में when we will enter, they will tell us to make it because board में लिखते हैं. तो हमेशा हमको बड़ा करके लिखने को बोल दिया जाता है. सो एक्चुअली वी विल नो दोज़ हु आर इन दैट प्रैक्टिस में दे विल मेक अस टू डू लाइक दैट वे. सो देन दैट इज आल्सो अफेक्ट आवर नेचर. नो नो सो व्हाट हैपेंस, बड़ा लिखने में देयर इज नो प्रॉब्लम. इफ यू राइटिंग बिग देयर इज नो इशू इन दैट. इट इज जस्ट दैट यू विल नॉट गेट इनटू डिटेल्स ऑफ थिंग्स व्हेन यू राइट बिग. सो यू विल नॉट गेट इनटू, यू आर नॉट इनटू यू नो रीडिंग द फाइन प्रिंट्स. सो देयर आर टू काइंड्स ऑफ पीपल, वन हु लुक एट द फॉरेस्ट. They don't look at the trees. They don't count the trees. One who count the trees and don't look at the forest, which means that you, for anything, any problem which is there, you will not get into the details of the problem. You will find it okay. Ye problem aaya, solve it. You do it, take it and you do it. I am not getting into details of kisne kiya, kyun kiya, and you know you are not interested in knowing the details who did it. There is a problem. This is the solution. Please go ahead and do it. You would be delegating things. So you will say, okay, I am not going. You want to do, you do it. But person who writes small, even in teaching profession, you will have certain people who would be writing small in the on the board. Yes, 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 yes. It's yes. not everybody. Even if we are forced, so it and it is not irrespective of who tells you to do whatever. You will do what your subconscious will tell you. Irrespective of whatever the norm is, see, we have been taught. When you were taught handwriting, everybody was taught in the same way. We had that 3 or 4 lines copies for writing, you know, then we were taught to write in a particular way. Correct. But everybody has a different style. Some write very small. There are writings which are so small that you need a magnifying lens to check that. Yes, sir.
that person is a miser, that person is something who is like, who would get into details, who would make the life miserable for people. Oh, see, what happens is, practical application of a large handwriting and a small handwriting. Large handwriting, you go out, the wife is going out, and husband stays at home. Wife comes back from a late night. Husband says, where were you? Wife says, I was with my friends. Okay. No issues. Small handwriting. Which way? Who was it? What was the number? I wanted to see. I have never seen him. I've never heard about him. Which house? So who dropped you? So which? So was it a, how many men? How many women? What was the group? So he'll ask every detail. Small handwriting is something he gets into details. In daily life, everything. You'll get into detail of everything. You're eating something, you're making something, recipes. The small handwriting will get into every single small, small detail of recipe. Big handwriting would probably say, okay, it's okay. Tickets, it sounds good. It looks good, I'll probably make it that way. Nothing, no, bhool gaya kuch dalna charega. But small handwriting is like, you'll go by the rule book. The person will go by the rule book. So and the same is the case with your signature also. There's no difference. And you can compare it. You'll know kya difference in the number. 100%, sir. So now I can understand what is na ghar mein jo chal raha hai. So you see, you have to relate it to this. Ab ye hum baat kar rahe, so I'm trying. You need to come up with such interpretation of these things. Because end of the day, I can tell you only this much. But there's a lot of technical stuff which I have to tell you. But how do you relate it in your daily life? That is something which you need to do. Because if there is a client, if you're reading a signature of someone, how do you relate it in daily life? That is what. So I will probably try and give examples of such things. ये party में हो गया, ये यहाँ हो गया, घर के अंदर कैसा हुआ, छोटा लिख रहा है घर में कोई problem. So generally, if you are writing big, so I use lot of graphology in matchmaking. When it comes to astrological matchmaking, I use graphology a lot because that tells not just these things. क्या nature के बारे में नहीं, उनके personal all physical sexual, monetary, your mental, everything about the person. And that compatibility matches there. If a girl is writing big and a boy is writing small, whoever is writing small will make the life miserable for the person who is writing. If both are writing small, perfect. Okay. Both will make life miserable for each other, no issues. Both will ask exactly the same amount of questions. Wife will also nag the husband. Husband will also nag the wife. Fine. But if somebody is writing big, wo gaya. Jo bada likh raha hai, usko jo chote se puchha diye, the person has it. Ye bada difference hai. This is a big difference which you'll see. And again, and how do you correct it? Start writing big. Start writing big. Your mind will open up. You'll stop looking at these. Because it is a big deterrent. You will hardly find anyone who writes small and is a very successful person. Hmm. It's very rare. Why? Because they are very good scientists, very good researchers. They are big. And all those scientists, Albert Einstein, if you get a sample of Albert Einstein handwriting, you can check in the Google, maybe you'll find it. It's a very small handwriting. Because he was the one, scientist wants to, you know, scientists should be going into details. He should be the one who gets into the details. And no film star would write small. Why? Because he don't want to get into details. He just wants public attention. So that is what writing small and writing big. And he's playing the graphology with the or basare. So that's the reason I have introduced some part of handwriting into the signature so that we compare it. You have to compare signature in terms of reading it correctly. Right? So yes, one more question, yeah. Sir. Yeah. So you for small that? Children ko. I have another one class. More. Can I leave? Ha, sure. Thank you, sir. Sorry. Haan, yes. Yes. Yeah, sir. So, bachon ko hum dekh sakte hai kya bachon ka which age onwards we can see 16. The graph for 16 onwards. Okay. Yeah. 16 or maybe 16 onwards you can see. Till that time, the mind is still, there are a lot of changes which are happening in the handwriting. Okay. So, signature also we can tell them if it is straight, we can tell them to. Yes, yes, yes. This is very good thing which you can tell your kids and बच्चों को आप बता सकते हैं कि कैसा साइन करना है.
well, yes. अभी अगर सही अच्छा होगा तो लाइफ लॉन्ग बेटर बेटर दैट्स गुड फॉर एंटायर लाइफ यस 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 थैंक यू सर थैंक यू सो मच हां अनुजा जी आपने कुछ योर रेज जो है I will say that one of my son, he writes small and he is actually a scientist mind, but he is a very good player on. So how do we connect this? See, because physical active, मुझे लगता है बड़ी साइन होनी चाहिए. ऐसे लग रहा not, है. नहीं ऐसा जरूरी नहीं है. Physical active बड़ा साइन होना चाहिए छोटा साइन. उसे करना क्या लाइफ में? और ये आप नहीं करा सकते. आप उसका सिग्नेचर बड़ा कराइए बस. Okay. तो लिखता छोटा लिखे चाहे जैसा भी लिखे लिखे दो सिग्नेचर बड़ा होना चाहिए सिग्नेचर हैंडराइटिंग से बड़ा होना चाहिए ओके और इन फैक्ट द फर्स्ट अल्फाबेट हैज टू बी बिग बाय यू मीन सर सो थ्री थिंग्स वी हैव लर्न टुडे वन साइज ऑफ द सिग्नेचर शुड बी बिगर देन हैंडराइटिंग करेक्ट सेकंड इट शुड बी इन असेंशन ओके ठीक है थर्ड इज फर्स्ट लेटर ऑफ द साइन शुड बी बिगर एटलीस्ट फ्रॉम द सेकंड लेटर इट शुड बी बिगर देन 1.5 टाइम टू 2 टाइम्स नॉट बियॉन्ड Wonderful. Thank you, sir. Thank you very much. तो आज के तीन टेकआउट है तीनों टेकआउट आप रख लीजिए और उसको आप यूज करिए और जिसका नहीं है प्लीज करेक्ट करना शुरू कर दीजिए ठीक है okay. We'll probably learn more things. Tomorrow onwards we'll have more interesting things coming up. But हाँ ये थोड़ा टेक्निकल है सो प्लीज उतना ही ध्यान लगा के करेंगे तो बहुत सर बट यू हैव मेड इट वेरी सिंप्लीफाइड ट्रस्ट मी आई हैव अटेंडेड सो मेनी ग्राफो कोर्सेस बट दिस इज वेरी वेल मैनेज्ड Thank you so much. Thank you so much, sir. I'll try and relate more things to it. Yeah, both symbol kar diya aapne. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.